And we are live. Nice. So, hello guys. I'll quickly check ki stars ka channel kitni der mein live hota hai. Alright. So looks like we are live. And I've started this session a couple of minutes early because aaj hand history review session hai. And the number of hands are very limited. So what I'll do is I'll let the channel be live for a couple of minutes so that people can join in. And once we hit the 7 PM mark, we'll get started. So abhi 7 bajne mein 3 minute hai, tab tak we'll let others join. And we'll see if our settings are looking fine. I think settings are looking okay. I hope my voice is loud and clear. And what else do I have to check? What else do I have to check? Welcome guys. Yes, I think settings are looking good. Aaj ki stream mein delay bhi nahi hai, which is great, which is great. So in the meanwhile, let me quickly post on my social media that we are live now. Alright. Live and starting in a minute. Post. All right, so we do have 2 viewers. Welcome guys. The update is that I've started the stream 2 minutes early so that people can join, because aaj ki stream mein koi delay nahi hone wala hai. Bahra Pune, welcome. Very good evening. Aaj ki stream mein delay nahi hone wala, isliye 2 minute jaldi shuru kiya so that people have the room to join aur wo miss na kare. So yeah, quickly gonna post, sorry, quickly going to post and starting in a mind kyun likh diya? Minute, bhai, minute, minute, minute. Yeah. Minute. Okay, phew, ye last moment mein tezi se karna is tough, is tough, is tough. Alright, welcome guys. Pop-up chat. How do I bring out the chat? Okay, okay, okay. Pandeshray33 says, hey, Max711 in the chat. Welcome. Welcome guys. Alright, so for some reason, chat aaj main bahar nahi kar paunga, which is okay, which is fine guys. So let me quickly go over ki aaj karne ka hamara plan kya hai. Madan, very warm welcome. Good evening dosto. So aaj we are going to review Nitesh's hand history. Nitesh won the 250 follower giveaway which we hosted on our Twitch channel, and Nitesh plays with the username noplay2.0. to ye Nitesh ki hand history hai. This is 5000 NL ka ye hand hai. But we might also have 25 NLK hands. So I think we have 10 to 15 hands. Ye hands ko maine pehle dekha nahi hai. So I don't know what happened, and I'll see them along with you guys and then commentate on what I feel should be the correct play. If someone has any questions, please feel free to type the questions in the chat. Main chat ko follow kar raha hunga aur main questions ko on the go लेने की कोशिश करूँगा. But अगर बहुत सारे questions एक साथ आ रहे हैं and we start losing our thought process, या बहुत time लग रहा है, then what we'll do is we'll let's it do 5 hands and then take all the questions. So Nitesh is here in the chat, says Sodeshwar Sting, start with Jahan दोस्तों पे. Oh fuck. Jahan दोस्तों वाला video चला सकते हैं, but ऐसा नहीं, उसमें copyright issue नहीं होगा, right? We can play Jahan दोस्तों. Nah, actually this will go on YouTube. I'll we might play that in the end. End में चलाएंगे, हम बीच में चलाते हैं. All
So, yes, so the first thing which you want to do is ki jo main hamesha hand history review karno mein use karta hu wo ye hai ki alankar with the right reach is Mr. Nitesh ki jo ye stack size hai isko instead of watching in the number of chips you have, it's better to see or view this in terms of the number of big blinds you have. So I've converted them into big blinds. Poker tracker mein ek option hai jisse stack ko big blinds mein dekh sakte hain. So wahan se start karenge and let's get right into it. Let's start with the first hand. Everyone who has tuned in live, very warm welcome. If you have any questions, bindas poocho. Kai bar apan question poochne se bahut sharmate hain ki mera question kahin silly to nahi lagega. And agar koi YouTube pe isko dekh raha hai, then if you have a question, please feel free to write it in the comments. Apne man mein mat rakho question, varna kabhi nahi clear hoga. Poochoge to shayad 2 minute silly lagoge. But kabhi nahi poochoge to zindagi bhar silly lagoge. Isliye pehle pooch lo zyada se zyada. 2 minute le you will look like a guy who doesn't know stuff. But agar wo answer mil gaya ya wo cheez clear ho gayi to puri zindagi bhar you will be smart. So never be hesitant, ashamed or afraid to ask any questions. So with that being said, let's get into it. First hand. All right. So right away, first looking at the table, I don't see any regs here. So this should be a game where we should be focusing on playing very exploitable. And yahan pe apne win rates can be very, very high as 25 big blinds per 100. UTG limbs, UTG 1 over limbs. Yahan pe king queen is a hand. Yahan pe ek linear range ko hume isolate karna and isolate for a bigger size. So if we go something like 6 or 4, then in dono mein se to koi kahin jayega nahi. Dusri cheez ye piche se bhi log aa jayenge. So king queen off doesn't want to play a multi way pot. Agar 8-9 suited type ka hand hai, then you can go small because those kind of hands want to play a high SPR situations when more than one people are there in the pot. But with king queen, you want to take the pot heads up, so I prefer a bigger size. 5 is too small in my opinion. 10 jana chahiye tha. Yeah, so this is what I was afraid of. Ki ab usko, isko 30% equity chahiye. He is likely not gonna fold. And once he calls, like SK1729 just has a very easy call with pretty much his entire range, just needing 25% pot odds. So is bet se humne kara kya? Humne bas pot ko 5x kar diya. Humne kuch is bet ne aur kuch achieve nahi kiya, right? Kyunki is bet se hamara point ye thodi tha ki hum 3.5 big blind ke pot ko ab hum flop pe khele 17.5 big blind ka pot, right? We don't wanted to do that with the same ranges. We wanted to at least deny some one of these ranges their equity. But when we pick a size like this, wo ho nahi raha hai. To apan ne apne hand ke liye actually bura kar diya hai. Decent flop though. UTG checks. This guy donks now. So his range is weak. Like once UTG limps, his over limping range is something like small pocket pairs and then some suited connectors, hands like 8-9 suited, 10-9 suited stuff, jack 10 suited stuff like that. So on this board, I think the only hand which we want protection from is 10-9 suited. But uske alawa ya to baki sab hands se apan are way ahead. By way ahead, I mean like we can easily call and get the money in on future streets. So hands like jack 10, king jack, un hands hame protection chahiye nahi. So versus that kind of hand category, we don't want to be raising. So 8-9 suited ko apan ko raise karke fold nahi karana hai. Only hand jisse apne ko raise karke paisa abhi andar dalwana hai, wo hands hai, hands like 10-9 suited. But that's not the major component of his range. So us wajah se I like to see a call. Yes, so yahan pe call and then on blank turns we should be getting the money in. And isse kya ho raha hai, apna hand thoda underplay bhi ho raha hai. Abhi apan call kar rahe hai, we look a lot like king jack, ace jack. And so we can get this guy to make mistakes when he has hands like queen 9 suited, queen 10 suited, shit like that. So UTG also tags along. Oh wow. So when UTG calls, I was a little skeptical ki ab ye board pe zyada value mil, matlab ye bahut mushkil ho gaya yahan pe value milna. But we hit the gin turn. We hit the gin turn, of course. So this turn we should be getting the money in.
SK bets and just makes it easier for us. Very easy jam, I feel. If he has something better, if someone has ace-3, it's just a cooler. If he has queen-jack, we can hit the 3 or the king on the river. I don't like the idea of calling. I think call se apan bahut underplay kar rahe hain apna hand. And iske socho ab isko 18% equity chahiye. If he has 10-9, he'll like, oh fuck, I just might have to call. Right, agar uske pas open ender straight draw hai, to he probably feels he has like 8 outs, which is 16% equity. And then if he thinks ki acha, when he gets there, he might get more bets in. So if he feels his implied odds are good, then he will not fold open ender straight draw bhi fold nahi karega. So we call here and chase all draws for very good odds. So I think yahan pe, this should be a clear jam. I think call is a mistake. King queen is tier 1 hand. Aces, kings, ace queen, king queen have to be jammed. And then you can call here with hands like pocket jacks, pocket threes, pocket queens. Those hands don't need protection, right? Un hands ko apne ko actually chahiye ki draw hai to unka lag jaye ya they end up bluffing on the river. So ab is SPR pe I think call karne ka koi incentive hai nahi. Yahan pe we just have to jam. Okay. And this guy jams now, very easy call, I think. Yeah, ye fold mere ko samajh nahi aaya. I mean, humne usse queen jack pe rakh diya. How can we keep him on queen jack? You block those hands. Aisa kya change ho gaya abhi river pe? This is a snap call. This is a huge fold. Plus, is bande ko to main particularly janta hu iske against. Look, this is such an very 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 easy call. This guy is he likely show up with way more bluffs than he should. So I think play on the turn is a mistake. River is a very easy call. All the draws have missed. We don't block any draws. You can say we block King 10, but I don't think SK has King 10 in his range. Maybe GS AG ki range mein ho sakta hai. So koi draws jo miss hue hum block nahi kar rahe hain. Value hands hum block kar rahe hain, to this becomes a way. This is a very very top bluff catcher. If ye fold karna to fir kya call karna. So let's see if we have any other questions. Alangar says threes, we don't know threes hai to dekho hamesha hold them mein kya hai ki ek range se hum haarenge. We cannot be like yaar sirf nuts hi chase kar rahe hain, right? Agar sirf nuts ke sath all in jaoge ya sirf nuts ke sath all in jane ka plan hai, trips plus ke sath all in jayenge, to fir poker thodi ho sakti hai. You are people. Trips plus lagna kitna rare hai. We have to be thinking about his entire range construction. Okay, fine. Threes is one combination jisse we lose. And queen jack se we lose. That's fine. But uske alawa kitne random hands aur hain jinse apan jeet rahe hain. So hard luck team says, which tourney Achich are we reviewing? This is not a tournament hard luck. This is a cash game. Arjun Shetty says, sorry, can you mention which tournament is it? Knockout or bounty? This is a cash game. Pune says, since you asked not to shy away or hesitant to tell me, is there a way you would review my hands? Not now, but someday we could. There's a giveaway at 500, so maybe you can win that. Apart from that, if someone wants me to review their hands, you can book a hand history session with me. Kiska says, hi, hello Kiska. Alankar 63 says, are bluffs for all in sorry? I don't think you want to be bluffing versus these kind of guys. Dekho, bluffs hame no limit hold'em mein kiske against karne chahiye? Bluffs hame no limit hold'em mein. Sophisticated players ke against karne chahiye, achhe strong players ke against karne chahiye. Why? So that our value hands get paid when we have them, right? Because if you are only gonna bet or only gonna jam your value hands on the turn, smart players can bet fold, right? But do you think these players are smart? Do you think this guy will fold a queen when we jam our aces? Do you think this guy will fold a flush draw when we jam? No, right? So versus fishes, we don't need to have bluffs. Ye fundamental poker ki theory. Why do we have bluffs? We have bluffs in our range for the sake of balance. Why do we want to be balanced? So that strong opponents cannot exploit us by just overfolding. Ye basic bluffs hone ki theory hai. But when we are playing weaker opponents, do we really need to be balanced? Do we really need to have bluffs? Is a question we should be asking ourselves.
अगर यहाँ पे मुझे कुछ ब्लफ्स करना है तो मेरे ब्लफ्स वॉन्ट बी जीरो इक्विटी ब्लफ्स, दे माइट बी सेमी ब्लफ्स. इफ यू थिंक यू कैन गेट हिम टू फोल्ड अ क्वीन, यू कैन जैम सम स्पेड्स, मे बी 10-9 ऑफ स्पेड्स, किंग 10 ऑफ स्पेड्स. बट इवन इन गेम आई डोंट थिंक ये करने की ज़रूरत है. आई पर्सनली डोंट थिंक मैं यहाँ पे दो रैंडम वीकर प्लेयर से क्वीन या एनी पेयर फोल्ड करा पाऊंगा. सो आई प्रेफर कॉलिंग और फोल्डिंग विद माई ड्रॉज. नितेश इस कॉल से उसके ब्लफ्स अंदर रहेंगे ना, इफ ही रेज ही फोल्ड ऑल स्टार. सो अगर कॉल से, देखो यहाँ पे पॉइंट ये है कि अगर कॉल टर्न पे हम करते हैं, लेट्स से ही हैज 10-9 ऑफ स्पेड्स, इफ ही कॉल एंड यू थिंक ऑन ब्रिक रिवर्स लाइक दिस ही इज गोना ब्लफ हिज 10-9 सूटेड, देन टर्न की कॉल अच्छी थी बिकॉज उन ब्लफ्स से हम तब भी पैसा रिवर पे ले लेंगे. बट पॉपुलेशन, अगर तुम्हें लग रहा है ये बंदा ऐसा कि रिवर पे अपने ब्लफ्स को जैम करेगा ही नहीं, सो इट्स बेटर टू गेट द मनी इन ऑन द टर्न. वाई? बिकॉज उसके टर्न पे जो ब्लफ्स हैं वो ऐसे ब्लफ्स नहीं, हैंड्स लाइक 8-4 ऑफ डायमंड्स टाइप के ब्लफ नहीं है, उसके ब्लफ्स ऐसे हैं हाई इक्विटी ब्लफ्स हैं. हाई इक्विटी ब्लफ्स मतलब कि व्हेन यू जैम उसको प्राइस इतना चाहिए, ही हैज टू कॉल लाइक 60 व्हेन यू जैम टू विन अ पॉट ऑफ 210 और समथिंग. सो ही वुड नीड लाइक 30% इक्विटी और समथिंग. सो विद हिज ब्लफ उसके पास वो इक्विटी होगी, राइट? आई होप दैट्स क्लियर कि उसके ब्लफ्स ऐसे नहीं है कि कोई रैंडम जीरो इक्विटी ब्लफ्स हैं, उसके ब्लफ्स के पास फिर भी कोई इक्विटी है. सो इट्स इंपॉर्टेंट टू गेट द मनी इन. प्लस द फैक्ट, मान लो उसके पास फ्लश ड्रॉ है एंड रिवर इज अ ब्रेक, वो फ्लश ड्रॉ विल गिव अप. तो तुमने पैसा क्या बनाया? हमने उस बंदे ने तब तक पैसा डाला जब तक उसके पास इक्विटी थी. व्हेन ही डिडंट इम्प्रूव, ही डिडंट पे अस. सो इफ ही डजंट ब्लफ ब्रेक रिवर्स, देन एक्चुअली जस्ट जैमिंग टर्न इज इवन मोर इम्पॉर्टेंट. बिकॉज अगर वो रिवर पे ब्लफ जैम नहीं कर रहा है तो ही इज एक्चुअली प्लेइंग हिज ड्रॉ करेक्टली. जब तक इक्विटी है तब तक ही सेमी ब्लफिंग, जब इक्विटी खत्म होगी उसने ब्लफ ही नहीं किया, राइट? सो वी आर द वन हु गेट एक्सप्लॉइटेड. सो इसमें ओपोनेंट टेंडेंसी समझना बहुत जरूरी है. अलंकार सेट, आई मेंट ही कैन हैव 3-3 इन हिज लिंपिंग रेंज, बट देन ऑन टर्न वी आर फाइन. आई मीन इफ ही हैज थ्रीज ब्रो, दैट इज वन कॉम्बिनेशन. कॉर्ड से ये सोचिए थोड़ी करेंगे कि अच्छा कॉर्ड. और SPR भी देखो कितना, इफ 6 प्लस SPR है तो हम कुछ डरना शुरू कर सकते हैं. When the SPR is 1.5, I mean top pair is a really strong hand with SPR of 1.5. With an SPR of less than 1, third pair is a very strong hand. With an SPR of whatever, SPR of 1, top pair is the nuts. With an SPR of 3, top pair top kicker is whatever. With an SPR of 6, top pair top kicker is not a great hand or whatever. These aise, this is how you should be thinking. Yahan pe SPR 1.5 hai, 3-way pot, I mean... इतने ड्रॉस पॉसिबल हैं, वी डोंट ब्लॉक एनी ड्रॉ, दिस इज द इफेक्टिव नट्स. यू डू लूज टू एस क्वीन, यू डू लूज टू पॉकेट थ्रीज. एस क्वीन इज अनलाइकली, पॉकेट थ्रीज हो सकता है, बट दैट इज वन कॉम्बो. क्वीन जैक हम ब्लॉक कर रहे हैं, एस क्वीन हम ब्लॉक कर रहे हैं. तो जिन हैंड्स अपन हार रहे हैं उनको वी मेज मैसिवली ब्लॉक. थ्रीज इज वट एवर, इफ ही हैज थ्रीज वी डिजर्व, लाइक ही डिजर्व टू स्टैक अस, बट अपार्ट फ्रॉम दैट ही विल हैव इनफ ब्लफ्स. सो SPR means stack to pot ratio. Stack to pot ratio मतलब कि अगर यहाँ पे देखें कि अभी पॉट कितने का है, 16 का है, राइट? एंड अपना स्टैक कितना है, 95. सो 95 बाई 16.5 इज द स्टैक टू पॉट रेशियो. सो अगर मान लो बिग पॉट, अगर मान लेते हैं 9 बिग ब्लाइंड का है और पीछे 95 बिग ब्लाइंड पड़े हैं, इसका मतलब क्या है कि SPR इज 95 डिवाइडेड बाई 9.5, इट इज 10. मतलब कि पॉट में बहुत कम मनी है बट पीछे खेलने के लिए बहुत ज़्यादा मनी है. सो इस सिचुएशन में जब पीछे खेलने के लिए बहुत ज़्यादा मनी है, देन इट मींस दैट वी आर प्लेइंग डीप स्टैक पोकर. डीप स्टैक पोकर में वन पेयर हैंड्स आर नॉट एज स्ट्रॉन्ग कि पूरा पैसा पूरा स्टैक अंदर डाल सकें. आई होप दैट मेक सेंस. अगर मान लो यही 95 की जगह अपने पास 30 बिग ब्लाइंड्स होते हैं, तो पॉट 16 का है, अपने पास 30 है, SPR कितने का हुआ, 2 का, राइट? अब यही 30 की जगह मान लो 16 है, पॉट 16 का है, अपने पास 16 है, दैट मींस SPR इज 1. अगर हमारे पास 16 बिग ब्लाइंड है तो क्वीन जैक 3 बोर्ड पे किंग क्वीन तो नट्स हो गया. क्वीन जैक 3 बोर्ड पे हम क्वीन 10 के साथ भी बहुत हैप्पी हैं. क्वीन जैक 3 बोर्ड पे हम 10-9 के साथ भी बहुत हैप्पी हैं अगर 16 बिग ब्लाइंड है. मेक सेंस, राइट? बट अब यही मान लो 16 बिग ब्लाइंड के पॉट में वी हैव लेट्स से 400 बिग ब्लाइंड विद एस जैक, आर वी हैप्पी? नो, राइट? बिकॉज एस जैक कैनॉट गेट, लाइक सेकेंड पेयर के साथ हम 800 बिग ब्लाइंड का पॉट नहीं खेल सकते जब SPR इतना डीप है. तो द आइडिया इज कि जब भी SPR ज़्यादा है तो वन पेयर हैंड्स आर वेरी वीक, बट व्हेन द SPR इज लो, विच इज द केस फॉर द टर्न, वन पेयर हैंड्स आर इफेक्टिवली द नट्स, स्पेशली व्हेन देर आर अ लॉट ऑफ ड्रॉज प्रेजेंट. व्हाई? बिकॉज
this guy can have so many more draws jiske sath he can stack off with. So this is the idea. I think turn pe mistake hai, turn pe jam hai, and agar turn pe call hai, jaise Nitesh ne kaha ki call karke hum us pe apne bluffs uske andar rakh rahe hain uski range mein, to fir river pe jab sab bluffs miss ho gaye to humne fir fold kyu kar diya? Ye to apne hi logic ko humne contradict kar diya. Yahan pe just have to click the call, aur agar galat hue threes, usne maan lo pocket threes dikha diye, so does it make your call bad? No, because threes to hum uski jamming range mein de hi rahe hain. Humne uski jamming range par pe kya rakhi? Humne uski jamming range pe hands which had two spades and missed, so maybe missed flush draws, and then hands like 10-9, hands like 10-8 suited, some frequency of king 10. ये हैंड्स हमने डाल दिया, मे बी सम क्वीन 10 विच इज़ वैल्यू ओनिंग हिमसेल्फ. ये सारे हैंड्स हमने इसकी रेंज में डाल दिया. अब अगर हमने मान लो कॉल किया, उसने थ्रीज दिखा दिया, इट्स नॉट लाइक अपनी रीड गलत होगी, राइट? बिकॉज अपनी रीड में पॉकेट थ्रीज तो थे ही. अपनी रीड गलत तब होगी जब मान लो इसने इस बोर्ड पे यहाँ पे एस जैक दिखा दिया. हमें पॉट तब भी जीते बट हमारी रीड गलत थी. तो हमें ऐसे सोचना है कि अच्छा, जो मैंने इसकी रेंज को एनालिसिस करने की कोशिश करी है, क्या वो एनालिसिस करेक्ट है कि नहीं? एंड अगर गलत है, देन वी take note of it and make the correction for the next time. I think this was it. Let's move on to the next hand. Pocket kings. Wow. So yahan pe is bande ne limp nahi kiya, uski forced big blind hai, and gofayo is a reg. Okay, this guy makes it 3x. Ab iski forced big blind hai, first hand hai table pe, to this 3x is gonna be wider. मतलब ये उतनी strong 3x नहीं होगी compared to मान लो अगर किसी random ने करी होती. क्यों? क्योंकि इसका भी एक big blind already पड़ा हुआ था pot में. So he can be fairly light in this spot. And small blind attacks it. I think small blind भी probably realize कर रहा है कि इसने फालतू की race करी है. So I think ये दोनों ranges normal cut off opening range, small blind 3 betting range से काफ़ी stronger हैं. तो इस केस में अगर मेरा यूजुअल 3-bet साइज होता लेट्स से 20 और 18, इस टाइम आई वांट टू गो अ लिटिल स्मॉलर. बहुत ज़्यादा रेलेवेंट नहीं है बिकॉज अगेन दीज गाइज आर वीकर प्लेयर्स, तो यू कैन एक्सप्लॉइट देम बाय पिकिंग बिगर साइजेस विद योर वैल्यू हैंड्स. बट आई थिंक गोइंग समथिंग लाइक 16-17 शुड बी फाइन. 14 इज ओके. आई थिंक थोड़ा ज़्यादा ही छोटा हो गया बट उतनी बड़ी गलती नहीं है. आई थिंक सही है इस स्पॉट में. सबसे कॉल आ गई. एक्सीलेंट फ्लॉप फॉर अस. इस बोर्ड पे अगेन लाइक देर आर सो मेनी हैंड जिनसे हमें वैल्यू मिल रही है. क्लब्स, ऑल पॉकेट पेयर्स, डूसेस से लेकर नाइन्स तक अगर किसी के पास हैं, दोज हैंड्स आर नॉट गोना फोल्ड. नो क्लब्स इज गोना फोल्ड. एंड दोनों किंग्स के साथ अपन किंग 10 के कॉम्बिनेशन ब्लॉक कर रहे हैं. किंग ऑफ स्पेड्स के साथ वी डू ब्लॉक किंग 10 ऑफ स्पेड्स विच इज लाइकली देयर इन दीज टू रेंजेस. And if someone has a 10, I mean there is no way for us to be getting away from this hand anyway. So again, जैसे मैंने कहा कि उसका SPR for इसके साथ SPR हमारा close to 1 है, इसके साथ close to 3 है. Kings here is going to be a really strong hand. Not blocking a club is really good because when there is action, then because हमारे पास club नहीं है, उनकी range में ज़्यादा flush draws हो सकते हैं. So I think the play on this flop is to bet 30%, 25% and call it off. Yep, this is fine. Get the call. Excellent turn, I think. Agar, because you're playing deeper stack depth, yahan pe you have to pick a non-all-in size, but agar yahi 80 big blind jo usse kam hota, toh this is a very clear jam. I think ab yahan pe we can just bet 65, something like 37.5 and call it off. Iske paas abhi bhi 5, 6s, 7s, क्लब्स ये सारे हैं. एंड एक्चुअली क्वीन बहुत अच्छी है बिकॉज क्वीन से क्या हो रहा है, लाइक इसके कई जो क्लब कॉम्बिनेशन है वो क्वीन से हैं. क्वीन जैक ऑफ क्लब्स, क्वीन नाइन ऑफ क्लब्स, मे बी एस क्वीन ऑफ क्लब्स, किंग क्वीन ऑफ क्लब्स. सो वो हैंड्स है, नाउ वी आर गारंटीड अ स्ट्रीट ऑफ वैल्यू मोर. सो इसकी कॉलिंग रेंज जो फ्लॉप पे थी लाइक 5-6 तो हमें और अभी भी वैल्यू देंगे, बट इवन हैंड्स लाइक क्वीन एक्स जो इसकी रेंज में अब इम्प्रूव हो गए हैं टू वेरी स्ट्रॉन्ग hands like king queen of clubs is like a very high equity hand now, so those hands are not gonna fold. So I think one big street makes sense again, and uske baad jam river. Big street ki bhi zarurat nahi. I think half pot on the turn and jam on the river should be the play. This is good size. I was thinking something like
32 35, so yeah, this is perfect. And jam river, excellent, perfect, very nice hand. Queen, king, queen, queen jack, queen nine, sabse value mil rahi hai. And 10x agar iske paas hai to bas cooler tha, kuch kar nahi sakte usme. Queen nine, yeah, so this makes sense, very nice hand. Isme Nitesh, koi aur doubt? Paired flop is c-bet sizes ke baare mein thoda baat karna please bro. 2-bet and 3-bet pots like I always use. 20-25% bet size. Ab dekho isme Nitesh, very good question actually, ki board paired hai aur 3-bet pot hai, so we have to be careful. But apne ko ye sochna hai ki wo jo paired card hai wo kiski range mein sabse zyada frequent hai. Ab maan lo button opens, we 3-bet the small blind, flop is deuce deuce king, right? तो वो डूस किसकी रेंज में सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंट है? अपनी रेंज स्मॉल ब्लाइंड या की रेंज में ज़्यादा फ्रीक्वेंट है, because we have all the ace deuce suited which will 3-bet and the button might not, right? Button might not, yeah, I think maybe deuce x दोनों की रेंज में actually equal भी कह सकते हैं, because it depends on the guy. If you think he is never folding suited ace deuce pre, then दोनों की रेंज में सेम फ्रीक्वेंसी पे होगा. बट देन स्मॉल ब्लाइंड माइट बी थ्री बेटिंग किंग डू सूटेड एंड बटन इज प्रॉब्ली नॉट कॉलिंग. सो ऑन अ बोर्ड लाइक डूस डूस किंग, तुम्हें वो डूस इज बेसिकली एज गुड एज अ ब्लैंक, राइट? बट लेट्स से सिमिलर स्पॉट में मान लो द बोर्ड इज समथिंग लाइक 8-8 किंग. नाउ द थिंग्स आर वेरी डिफरेंट. वाई? बिकॉज मान लो बिग ब्लाइंड वर्सेज बटन सिनेरियो एंड द फ्लॉप इज 8-8 किंग, राइट? नाउ द पेयर्ड कार्ड इज वे मोर फ्रीक्वेंट इन द button's calling range than it is in yours, so you have to be careful on 8-8 king flop. So kaun sa card paired hai and wo kiski range mein zyada frequent hai, ye apne ko sabse pehle sochna hai. Like yahi board pe ace is 3 hai, to wo kiske liye board zyada kiske liye zyada advantageous board hai, sabse pehle apne ko ye sochna hai. First cheez, agar first cheez humne establish kar li ki chalo ace is 3 pe अपने पास ज़्यादा नटेड हैंड्स हैं, अपने पास ज़्यादा ट्रिप्स हैं कंपेयर टू द अदर गाय, देन दैट बिकम द स्पॉट वेयर वी कैन बेट अ हायर फ्रीक्वेंसी एंड पिक अ स्मॉलर साइज. डज दैट मेक सेंस? लाइक अगर मान लो फ्लॉप इज एस एस थ्री बिग ब्लाइंड वर्सेज बटन 3-bet स्पॉट, देन द बिग ब्लाइंड कैन जस्ट सी बेट एंटायर रेंज फॉर अ वेरी स्मॉल साइज. बट इफ द बोर्ड इज 996 big blind versus button, then that is not a spot where big blind can see bet very liberally and smaller sizes shouldn't be picks. That will be a flop where big blind should be checking a lot, and then jab bet kar raha uski range is a lot more polarized, so we will pick bigger size. I hope that makes sense. Ye cheez bahut easy nahi hai kaun se board pe kya samajhna, but basic idea hai ki sabse pehle ye socho ki kiski range se jo wo paired card hai sabse zyada interact kar raha hai, एंड जिसकी रेंज में वो ज़्यादा फ्रीक्वेंट है उस बंदे के पास रेंज एडवांटेज कहते हैं, पोलराइजेशन एडवांटेज एंड रेंज एडवांटेज. जिसकी रेंज में ज़्यादा नट्स हैं उसके पास रेंज एडवांटेज है, उस बंदे को ज़्यादा बेट करने को मिलता है. एंड जिसकी रेंज में कम है, ही हैज़ टू बी मोर कॉशियस, ही हैज़ टू डू अ लॉट मोर चेकिंग. आई होप दैट मेक्स सेंस. So I'll quickly, I think Nitesh, ये एक बेसिक आइडिया. कुछ और क्वेश्चन तो लेट मी नो इन द मीन वाइल. आई विल गो ओवर द अदर क्वेश्चन. आई थिंक द हैंड वॉज प्लेड वेरी वेल एक्चुअली. कि इस हैंड में दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट थी. पहली चीज़ कि फ्लॉप पे स्मॉल साइज, विच तीन चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट थी. फ्लॉप पे स्मॉल साइज विच वी टिक्ड, सेकेंड टर्न पे बिगर साइज विच वी ऑल्सो टिक्ड, बिकॉज टर्न इज द की स्ट्रीट जहाँ पे वैल्यू मिल रही है. कई बार रिवर क्लब होगी एंड वील बी फक्ड, सो जहाँ पे अपन वैल्यू बैट नहीं कर पाएंगे. सो टर्न पे वैल्यू इंश्योर करना इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो पिकिंग अ स्लाइटली बिगर साइज इज इंपॉर्टेंट ऑन द टर्न विच वॉज टिक्ड. एंड थर्ड इज की इवन दो बैकडोर फ्लश आ गया है, वी स्टिल डू एंड अप जैमिंग. एंड आई थिंक दिस इज रियली रियली गुड. आई थिंक ये हैंड बहुत ही बढ़िया खेला है, वेरी नाइस हैंड. अलंकार सेज रीलोड वंस एंड रेड मैन इज लूज. व्हाट टू डू ऑन फ्लॉप इफ यू हैव एट्स एंड नाइंस हियर? आई डोंट हैव एट्स एंड नाइंस इन माई फोर बेटिंग रेंज, सो आई डोंट गेट टू द फ्लॉप विद एट्स एंड नाइंस. बट अगर एट्स एंड नाइंस मेरे पास होते मेरी फोर बेटिंग रेंज में, तो अगेन आई वुड जस्ट बेट 1/4. एंड अगेन यहाँ पे मैं ये नहीं, किसी भी होल्डम के स्पॉट में हमें ये नहीं सोचना होता कि अपने हैंड के साथ हमें क्या करना है. सबसे पहले बोर्ड देख के हमें ये सोचना है कि मुझे अपनी रेंज के साथ क्या करना है. अगर मेरे को पता है कि इस बोर्ड पे मेरी रेंज हैज़ टू स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस, फर्स्ट इज टू चेक, देन इज टू बेट स्मॉल, तो फिर मैं यही डिसाइड करूँगा अच्छा कौन सा हैंड कहाँ फिट होता है. या तो चेक में फिट करना है या स्मॉल बेट में फिट करना है. किंग्स इज अ वेरी क्लियर आंसर कि इसको स्मॉल बेट में फिट करना है. एट्स इज ऑल्सो वेरी क्लियर आंसर कि स्मॉल बेट में फिट करना है. वाई? बिकॉज एट्स might be the best hand on this flop, but 8s cannot check call this flop, 8s cannot play for
चेक कॉल फॉर मल्टीपल स्ट्रीट्स एंड स्टफ, प्लस एड्स को ओवर कार्ड से प्रोटेक्शन भी चाहिए, सो एड्स ऑल्सो बिकम्स अ क्लियर बेट ऑन दिस फ्लॉप. तो ऐसे सोचना ये नहीं कि अच्छा एड्स है मे बी वी कैन बेट बिगर, बहुत लोग ऐसे सोचते हैं, बट वर्सेस स्मार्टर प्लेयर्स यू विल गेट एक्सप्लॉइटेड. सो डोंट प्ले योर हैंड, प्ले योर रेंज शुड बी द की. गोल्डी पाजी वेलकम, आई कैन सी योर चार्ट, आई एम नॉट गोना बी प्लेइंग अपर कट आज. हैंड हिस्ट्री रिव्यू स्ट्रीम है तो लाइव वो करनी होगी, वी आर रिव्यूइंग नितेश्स हैंड्स. सो Zivin, yes, Zivin says, can we ask questions? You can. Nitesh says, does flush draw change c-bet size on paired board? Like same hand 10-10-3 rainbow tha, to be same size. I think turn pe then, agar 10-10-3 rainbow, then turn pe of course we have to size down. Why? Because turn pe now iski continues bahut kam ho gaye. I think is SPR pe actually relevant hai, is SPR pe uske continues kam ho jayenge because एट दिस एस पी आर आई थिंक इसके फ्लश ड्रॉज फ्लॉप पे कॉल करके खेलेंगे, बट अगर यही मान लो इसका 60 बिग्स होता तो उसके जो फ्लश ड्रॉज हैं वो फ्लॉप पे आर गोइंग टू चेक जैम, राइट? सो इन स्मॉलर एस पी आर सिचुएशंस एक्चुअली फ्लश ड्रॉ होना ना होना उतना रेलिवेंट नहीं है, बिकॉज स्मॉलर एस पी आर सिचुएशन में फ्लश ड्रॉ वैसे ही फ्लॉप पे जैम कर देता. तो सो वैन ही गेट्स द टर्न ही बेसिकली नेवर हैज अ फ्लश ड्रॉ इन स्मॉलर एस पी आर सिचुएशंस, बट इन अ बिगर एस पी आर सिचुएशन लाइक दिस वन आई थिंक फ्लश ड्रॉ डज मैटर बिकॉज अब इसकी रेंज में ज़्यादा फ्लश ड्रॉ हैं. सो इस सिचुएशन में हमें ज़्यादा लाइक ही कैन हैव हैंड अ हैंड लाइक 7-8 ऑफ क्लब्स, जैसे उसे क्वीन 9 ऑफ क्लब्स था, तो इसके पास इस सिचुएशन में 7-8 ऑफ क्लब्स भी होगा, 8-9 ऑफ क्लब्स भी होगा, इसलिए वी वॉन्ट टू बी साइजिंग अप ऑन दिस टर्न. बट यही मान लो अगर इसके पास 80 बिग्स होते हैं फ्लॉप पे, तो आई डोंट थिंक ही शुड बी कॉलिंग क्वीन 9 ऑफ क्लब्स ऑन द फ्लॉप. ही वॉन्ट्स टू बी जस्ट चेक जैमिंग, राइट? बिकॉज ही हैज़ टू एंश्योर कि वो अपनी पूरी इक्विटी रियलाइज करे, ये नहीं कि ब्रेक टर्न्स पे फिर चेक फोल्ड करना पड़े या इज गेटिंग द मनी इन वे बिहाइंड. अबी उसने क्वीन नाइन से जैम किया तो ही विल हैव एटलीस्ट 35-40% इक्विटी, बट टर्न पे जैम करेगा तो ही विल बी अ मैसिव अंडरडॉग. सो आई थिंक एसपीआर प्लेज अ बिग रोल, बट अगर 100 बिग्स पे है तो बहुत ज्यादा रेलिवेंट नहीं है. Alright, so I think this hand is done. I think we are done with the questions. Let's move on to the next hand. Alright, Raisy Daisy raises. Very clear 3-bet. I think the size is a little small. We can go a little bit bigger, but not a big deal. Get the call. King, Queen, Jack flop. It's a flop. Jahan pe. अगेन अपने को ये सोचना है बोट किसकी कैसे इंटरेक्ट कर रहा है किसकी रेंजेस से. आई थिंक स्मॉल ब्लाइंड के पास सारे सेट्स हैं, कट ऑफ के पास मे बी जैक्स हैं, बट किंग्स और क्वींस कभी नहीं है. अपने पास सारे 10-9 सूटेड, एस 10 हैं. रेजी डेजी के पास भी सारे 10-9 सूटेड, एस 10 हैं, बट एस 10 ऑफ सूट स्मॉल ब्लाइंड की रेंज में बहुत कम है कंपेयर टू द कट ऑफ. कट ऑफ कैन हैव ऑल द एस 10 ऑफ सूट गिवन आवर 3-bet साइज, but we might not be 3-betting them always. So I think we do have a set advantage, but this guy has the nut advantage with having all the offsuit ace-10 combinations. He has 12 ace-10 offsuit ke combinations hote hain, to wo uski range mein hai, apni range mein shayad nahi hai. So that is an advantage he has. So isse ho kya rahe ki agar nut advantage uski range mein hai, इसकी वजह से दिस इज अ फ्लॉप वेयर वी कांट बी पिकिंग वेरी स्मॉल साइजेस. सो दिस इज अ फ्लॉप वेयर वी वॉन्ट बी पिकिंग मीडियम साइजेस. मीडियम साइजेस क्यों? क्योंकि अब दोनों की रेंज में इक्वल नंबर ऑफ नट्स हैं. हमारे पास सेट ज्यादा है, उसके पास नट स्ट्रेट ज्यादा है, राइट? सो ऑन दिस बोर्ड वी वॉन्ट टू बी पिकिंग हाफ पॉट साइजेस अलॉट इंस्टेड ऑफ 1/3 और 1/4 साइजेस. एंड अगर हाफ पॉट साइज मारनी है तो आई डोंट थिंक एस क्वीन फिट्स इन टू द हाफ पॉट बेटिंग रेंज. सो दिस बिकम्स अ क्लियर चेक. I like the check. This is very good. Nikhil says, Pranam stream secretary. welcome, Nikhil. So I think this becomes a check. Isme kisi ko koi doubt hai to please let me know. Very easy check and I like the check. Flop goes check, check, which is great. Now he shouldn't have many two pairs in his range. He can still have flush draws. Shouldn't really have 10-9 here as well. एस 10 अपन ब्लॉक कर रहे हैं. एस 10 कभी कभी चेक बैक भी कर सकता है, बट बहुत ज़्यादा रेलिवेंट नहीं है. ग्रेट टर्न फॉर अस नाउ. अब अपने पास नट एडवांटेज भी हो गया, लाइक नाउ वी हैव ऑल द फुल हाउसेज. ही जस्ट हैज
None of them, because Queen Jack King Queen उसकी range में भाई नहीं, क्योंकि वो flop check back कर नहीं रहा. So now it becomes a board where अब अपने पास सारे straights हैं, अपने पास सारे full houses हैं, उसके पास कोई भी full house नहीं है, and उसके पास 10-9 भी नहीं है, right? So now this becomes a board. On this turn, after the flop goes check check, equity shifts massively in the favor of small blind. ये fundamental सबको समझ में आ रहा है कि अब क्या हो रहा है इस turn पे. कट ऑफ के पास अब कोई भी फुल हाउस, कोई भी स्ट्रेट बचा ही नहीं है. एस टेन थोड़ी फ्रीक्वेंसी से हो सकता है, बट 10-9 सूटेड नहीं है. एस टेन ऑफ सूट शायद नहीं है, एंड फुल हाउसेज नहीं है, बट अपने पास सब हो सकते हैं, क्योंकि हमने हो सकता है हमने फ्लॉप पे चेक कर लिया और टॉप सेट. देयर इज अ लाइकली पॉसिबिलिटी दैट वी चेक क्वीन जैक और किंग क्वीन ऑन द फ्लॉप टू पॉट कंट्रोल और मे बी इंड्यूस सम ब्लफ्स, बट ही इज नेवर चेकिंग बैक, राइट? सो on this turn, now that we have all the nuts, he has very few of them. This becomes a spot where we should be picking smaller sizes. So I prefer going something like 40%, 40% or 50% with the entire, maybe 40 to 60 with the entire range. I think that should be fine. Can go all, even smaller as well. I don't like this bet. Yeh bet ek mistake ho gayi, a fundamental mistake. Ab isme humne kya kar diya, jab 19 ke apan bet kar rahe hain, to humne bhai bata hi diya ki dekho hamare paas queen x hai. But when you bet something like 8, you can actually bluff a hand like 8-9 suited. But when you bet 19, you cannot bluff that. Because abhi kya hai, 5 ya 8 bet karke, we can bet 5 on the turn and just jam rivers with 8-9. But when you bet 19 and he calls, you can't jam 8-9 on the river or a 9 blocker on the river or an ace blocker on the river. Why? Because you have made his range getting to the river so strong. So yeah, I think this is a fine bet with our exact hand. कि अपने पास trips हैं, हमें यार देखो nuts के साथ खेलना हमेशा easy है. Nuts हैं, बड़ी bet करो. But the point is that it is very hard to balance this bet size with a bluff. And yeah, again on the river, I think picking a small size should be the play. बड़ी size के लिए उसके पास calls होंगी नहीं. तो वैल्यू अपने को मिलेगी नहीं. सो इन 60 आई थिंक बेटिंग 25 शुड बी फाइन. या दिस इज, ये अपन ने अपना हैंड ओवरप्ले किया है एंड अपन ने बहुत ज़्यादा पुश किया है कि उसकी रेंज से कॉल है. जब तुम्हारे पास एस क्वीन है तो तुम्हें किंग क्वीन जैक बोर्ड पर उससे क्या कॉल चाहिए, क्या हैंड कॉल करेगा? क्वीन जैक से अपन हार रहे हैं, किंग क्वीन से हार रहे हैं. 10-9 उसके पास होना नहीं चाहिए. तो जब वो यहाँ पर कॉल देगा, यू आर बेसिकली होपिंग ही कॉल्स अ हैंड लाइक किंग 10. या पहली बात तो यहाँ कॉल मिलेगी नहीं, बट जब मिलेगी तो यू विल रन इनटू एस 10 अलॉट. Or you will run into a weirdly played queen jack, or maybe a fish just calls you with king 10. I don't know. I think this guy is very tight, so king 10 ye easily fold kar sakta hai. So, oh boy. Yeah, ye meko umeed nahi thi yahan pe call aane ki, but mil gayi hai. And he has the nuts. Ace 10 is fine. Ace 10 again is the hand jo humne socha tha ki iski flop calling range mein ho sakta hai. So, I think. एक्चुअली अच्छा चेक बैक है फ्लॉप पे विद द बैकडोर फ्लश ड्रॉ. ही प्लेड इट वेरी ट्रिकी, ही प्लेड इट वेरी गुड. प्लेइंग ट्रिकी वर्सेस रेग्स इज समथिंग आई एडवोकेट अलॉट. आई थिंक ही प्लेड दिस हैंड परफेक्टली. बिट ऑफ अ कूलर है. आई डोंट थिंक कि टर्न पे बैट करके अपन फोल्ड कर सकते हैं विद आर एस क्वीन. शायद अपन तब भी स्टैक होते आफ्टर ही चेक्स बैक द फ्लॉप, बट एटलीस्ट हमने उसे रूम दिया होता ब्लफ करने का. यहाँ पे हमने उसे ब्लफ करने का रूम नहीं दिया, वी जस्ट रैन इनटू द नट्स. सो आई थिंक अगर उसकी रेंज में सोचो कि किन हैंड से कॉल चाह रहे हो, तो तुम्हें ज़्यादा हैंड्स मिलने नहीं वाले. ऑफकोर्स इट लुक्स, ऑफकोर्स वी लुक सिली या वी लुक, इट लुक्स बैड कि वी रन इनटू द नट्स, बट ज़्यादा नट्स पे रन नहीं करोगे, ज़्यादा बार वैल्यू ही नहीं मिलेगी. पॉइंट ये है. तो ये 89 में इसलिए इस बेट साइज से दुखी नहीं हो कि वी रन इनटू द नट्स एंड वी लूज 80. दैट इज़ फाइन, वो वैसे भी होना है. तो प्रॉब्लम इज कि बाकी बार जब हमें किंग 10 से 25 बिग ब्लाइंड मिल सकती है, वो हम डिनाई क्यों कर रहे हैं? जैक 10 से जो हमें 20 बिग ब्लाइंड मिल सकती है, वो हम ले क्यों नहीं रहे? व्हेन यू बेट 80, जैक 10 किंग 10 इज नेवर कॉलिंग यू. बट व्हेन यू बेट 20, इट्स वेरी हार्ड फॉर जैक 10 टू फोल्ड. सो आई प्रेफर अ स्मॉलर साइज दैन दिस बिग साइज. अलंकार सेज इफ यू बेट स्मॉल ऑन द रिवर एंड ही रेजेस बिग, कैन वी फोल्ड? आई डोंट थिंक सो. विद दिस कॉम्बिनेशन प्रॉब्ली नॉट. या विद द एस इन हैंड आई डोंट थिंक. एस क्वीन फोल्ड कर दिया, इसका मतलब ये है कि हम सिर्फ बोर्ड्स यहाँ पे कॉल कर रहे हैं एंड बोर्ड्स हमारे पास यहाँ पे उतनी ज़्यादा होने नहीं वाली. बोर्ड्स हमारे पास यहाँ पे क्या है? किंग्स जैक्स क्वीन जैक किंग क्वीन. एंड आई थिंक किंग्स जैक्स किंग क्वीन क्वीन जैक
आर नॉट चेकिंग द फ्लॉप विद 100% फ्रीक्वेंसी. सो उसका मतलब ये है कि वी डोंट गेट टू द रिवर इस फैशन में विद ऑल आवर बोट्स. सो मे बी अपने पास 20% जो बोट्स हमारे पास होनी चाहिए हैं बट सारी नहीं है. सो फॉर दोज रीजन्स आई थिंक एस क्वीन इज वेरी हाई अप इन आर रेंज. वी शुड बेट स्मॉल एंड कॉल इट ऑफ. Yep, I think that's the play. River size, turn size बहुत बड़ी है. River size बहुत ही ज़्यादा बढ़िया. Overpot करना है तो अपने kings या अगर किसी के साथ हैं तो करो, but यहाँ ना करो. या अलंकार says but then he is not raising with his bluffs. Again ये ऐसे अगर poker को approach करना है तो फिर कुछ भी fold कर सकते हो भाई. फिर bet 10-9 and fold. Bet ace-10 and fold if you think he is never raising a bluff. Ace-10 यहाँ पे bet fold करोगे क्या? अगर ace-10 bet fold नहीं कर रहे हो, because ace-10 if you are bet folding, if you think he never has a bluff, that means he has ace-10 or boats. So are you going to bet fold ace-10 on the river? I don't think this is a way you should be thinking about poker. अगर उसने bluff raise कभी, if he is never bluff raising you on the river, then I think you should just jam. But ऐसा कोई range नहीं होती जिसमें कोई bluffs है ही नहीं. अगर ऐसी कोई रेंज है तो वो मैसिव फिश है पहली बात बंदा, और उसके अगेंस्ट तुम्हारे एक्सप्लॉइट्स अलग होने चाहिए. उसका मतलब ये नहीं कि हम बेट फोल्ड करते हैं. एस टेन बेट फोल्ड नहीं करोगे राइट. जब एस टेन होगा तब तो तुम ये नहीं, तब हम ये नहीं बोलेंगे यार उसके ब्लफ्स है नहीं, मैं एस टेन बेट फोल्ड कर देता हूँ. तो फिर एस क्वीन और एस टेन में फ़र्क क्या है? एस क्वीन इज ओनली मेकिंग मनी बाय बेट कॉलिंग इफ एस टेन इज मेकिंग. एस टेन एटलीस्ट मतलब एस टेन इज ईदर चॉपिंग और लूजिंग. एस क्वीन इज प्रॉब्ली ओनली लूजिंग. That's one argument which you can give, but then ace 10 is not winning and ace queen is also not winning if you bet small and he jams us scenario mein. So aisa nahi sochna ki uske bluffs hai nahi yaar. Hame kya pata tumne uske, humne uske 1 lakh hands khele hain kya? How do we know that guy never has bluffs? Have you seen like 100,000 hands from him? Pehle 1 million hands khelo uske against, fir ye baat kar sakte hain ki uske river mein bluffs hain ki nahi. Hame kya pata uske, maybe he is a guy who jiske against we bet like let's say 6 big blinds and he raises क्वीन 10. यहाँ पे लोग किंग 10 क्यों नहीं जाम करते हैं रिवर पे? पीपल थिंक ओ शिट आई हैव द ब्लॉकर टू द स्ट्रेट, आई एम गोना जाम. जैक 10 जब व्हेन वी बेट स्मॉल ही थिंक्स ओ शिट जैक 10 के पास इट हैज नो शोडाउन, सो आई कैन टर्न द ब्लॉकर टू द नट स्ट्रेट इनटू अ ब्लफ. पीपल डू दैट एंड इफ यू थिंक पीपल डोंट देन यू आर वे, हाउ डू आई से इट, देन यू आर वे फर्स्ट वे सिंप्लीफाइंग योर ओपोनेंट स्ट्रैटेजी कि अच्छा यार ये ऐसे गधे हैं कभी ब्लफ नहीं करते, जो कि कई स्ट्रीट्स पे सही है बट रिवर की इस स्पॉट में सही नहीं है. दूसरी चीज़ ये कि हम बहुत छोटे सैम्पल साइज है, बहुत मैसिव रीड्स बना रहे हैं कि वो बंदा कभी यार ब्लफ करेगा ही नहीं. ऐसा कैसे हो सकता है कोई बंदा ने लाइफ में कभी ब्लफ नहीं, फिर पोकर है ही नहीं. अगर एसेस और अपने टॉप सेट और फुल हाउस के अलावा कोई बैट नहीं करेगा तो फिर पोकर थोड़ी हो रही है. तो हाउ कैन यू मेक, दो चीज़ें हो सकती हैं. इफ ही इज अ रेग डेफिनेटली वो ब्लफ करता है, क्योंकि अगर ब्लफ नहीं कर रहा तो हाउ विल ही सस्टेन, हाउ विल ही बी एबल टू प्ले द गेम. सेकंड पॉइंट इज कि अगर वो रेग नहीं है, मान लो फिश है या रिक्रिएशनल प्लेयर है, तो तुम्हारे पास इतने हैंड्स नहीं है टू नो कि अच्छा ही इज नेवर ब्लफिंग. सो ये रीड्स बनाना कि ये कहना कि इफ यू बेट स्मॉल ऑन द रिवर एंड ही रेजेस बिग, कैन वी जस्ट फोल्ड बिकॉज ही हैज नो ब्लफ्स, आई डोंट थिंक दैट्स अगर देखो ये रीड है, अगर मान लो कि ऐसी कोई रीड है, मान लेते हैं कि हमारे पास किसी पे 1 लाख हैंड्स हैं और ये रीड है और हमें पता है कि यार वो रिवर कभी ब्लफ रेस करेगा ही नहीं राइट, तो उससे बेटर प्ले ये है इंस्टेड ऑफ बेटिंग स्मॉल देन जैमिंग इज गुड. बिकॉज हमने ये मान लिया कि भाई अगर हम बेट जैम करेंगे तो ही माइट कॉल किंग 10, बट इफ यू बेट स्मॉल किंग 10 विल फोल्ड. इफ यू बेट स्मॉल किंग 10 वोंट रेज. इफ यू बेट स्मॉल जैक 10 वोंट रेज. इफ यू बेट स्मॉल जैक 10 वोंट कॉल. तो हमें पता है कि यार कुछ भी और स्ट्रेटेजिक ऑप्शन से वीकर हैंड से पैसा निकाल ही नहीं सकते. सो इफ द ओनली ऑप्शन अवेलेबल इज टू जैम एंड लुक वीक, एंड इफ यू लुक वीक ही माइट कॉल. अगर कोई ऐसी रीड है, मेरे पास ऐसी किसी बंदे पे कोई रीड है नहीं, बट अगर तुम्हारे पास किसी पे ऐसी कोई रीड है देन जैमिंग बिकम्स अ करेक्ट प्ले. आई थिंक दैट्स द वे टू अप्रोच दिस स्पॉट. पुणे सेज भाई हाउ डू आई बुक अ रिव्यू सेशन विद यू? यू कैन मैसेज मी ऑन फेसबुक, मेरे पेज पे मैसेज कर सकते हो, वी कैन हैव अ चैट. नितेश सेज इन शॉर्ट वी मेड विलिंग टू हैव नट शेयर विद आवर साइजिंग्स. आई थिंक नितेश ये पॉइंट में देखो ये पॉइंट को मैं थोड़ा सा आर्ग्यू करूंगा कि वी डिडंट मेक द विलन कॉल विद द नट्स. ये चीज लग रही है क्योंकि ही शोड एस 10. हमने इस चीज का आंसर ये है कि वी मेड विलन फोल्ड अ लॉट
अगर हमने उसको कह दिया भाई 95% फोल्ड कर दो, जो कि वो करेगा, तो जब 5% कॉल आएगी तो नट्स ही दिखाएगा. तो आई अग्री कि वी डिड मेक विलन कॉल विद द नट्स, बट उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि वी डिडंट मेक विलन हीरो कॉल. वी डिडंट मेक हीरो विलन टू टर्न हिज वन पेयर हैंड्स इनटू अ ब्लफ. दैट इज द 95% ऑफ व्हाट इज हैपनिंग. 5% ये है कि विलन कॉल विद द नट्स, विच इज फाइन. वो तो ठीक है, फकिंग एस टेन कॉल किया, उसके स्ट्रेट लग गया, तो विलन ने कुछ खास नहीं किया, उसने पोकर नहीं खेली, उसके तो पत्ते भिड़ गए, उसके नट्स लग गए, तो ही स्टैक्ड अस, दैट इज फाइन. बट हमने उसके किंग टेन को ब्लफ करवाने के लिए क्या किया? कुछ नहीं. हमने उसके जैक टेन से हीरो कॉल लेने के लिए क्या किया? कुछ नहीं. हमने उसके जैक टेन को ईजी फोल्ड दे दिया, हमने उसके किंग टेन को रिवर पे ईजी फोल्ड दे दिया. तो हमने वो सिनारियो मिस किया जहाँ पे हम उससे गलती करवा सकते हैं. एस टेन, क्वीन जैक, किंग क्वीन उसके पास होता तो वैसे भी हम स्टैक हो ही रहे थे. इसमें कोई, देर इज़ नो एस्केप फ्रॉम आवर हैंड ऑन द टर्न. द ब्लॉकर्स वी हैव आर रियली गुड फॉर दिस एस पी आर सिचुएशन. सो आई थिंक बेट स्मॉल ऑन द टर्न एंड देन बेट स्मॉल ऑन द रिवर एंड कॉल इट ऑफ. ऑफकोर्स तब भी हारते, बट कई टाइम ऐसे होते जब वो किंग टेन ब्लफ करता है ना, हम जीत जाते हैं. ऐसे जब कॉल आएगी तो हम कभी नहीं जीतेंगे. आई थिंक दिस शुड बी क्लियर. इफ समवन हैज अ डाउट प्लीज लेट मी नो. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. किंग्स अगेन. लेट मी क्विकली गेट सम गेट अ सिप ऑफ वाटर प्लीज. तब तक किंग्स के साथ देखते हैं टेबल कैसे. दिस इज अ लिटिल बिट ऑफ अ टफर टेबल. दो एवरेज रेग, दो वीक रेग्स हैं, दो फिश हैं, तो दिस इज अ टफर टेबल दैन द अदर वन, बट स्टिल नॉट अ वेरी टफ टेबल और एनीथिंग. 3x इज फाइन. ओके, सो दिस गाय इज अ फैन ऑफ कॉलिंग अ लॉट. इसकी रेंज विल बी वेरी वाइड. ही इज गोना बी ऑन अ 30-35% रेंज हेयर. तो इसकी रेंज में बहुत सारे सूटेड कार्ड. सबसे पहले जब भी कोई भी चीज़, जैसे थ्योरी में यहाँ पे कॉल नहीं करनी चाहिए ना, वो कॉल कर रहा है, तो हमें सबसे पहले रीड ये मिल रही है कि ही इज़ लाइकली अ वीकर प्लेयर. तो अब हमें यह सोचना है कि इसकी रेंज क्या है. इसकी रेंज यहाँ पे इज गोना बी सूटेड कार्ड, इज गोना बी सम पॉकेट पेयर्स एंड स्टफ. सो वी हैव टू, ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट हो गया. यहाँ से अपना हम डिबेट स्टार्ट कर सकते हैं. बिग ब्लाइंड की रेंज कैन बी वेरी वाइड, 40% to 60% ऑफ हैंड्स. जैक 7-5 इज अ बोर्ड विच इज़ वेरी डायनेमिक. डायनेमिक बोले तो इस बोर्ड पे दीज टू रेंजेस विल फाइंड इनफ कंटिन्यूज. पेयर्स, गट शॉट्स, स्ट्रेट ड्रॉज, फ्लश ड्रॉज, बैकडोर फ्लश ड्रॉज, बहुत सारे हैंड्स इनकी रेंज में हैं जो इनसे हमें कॉल मिलेगी. सो कहने का पॉइंट ये कि जो अपने वैल्यू हैंड्स फ्लॉप पे हैं, कौन कौन से, एसेस, किंग्स, क्वींस, जैक्स, सेवंस, फाइव्स, एस जैक, किंग जैक, ये कैटेगरी ऑफ हैंड्स आर गोना बी अहेड वर्सेस देयर कॉलिंग रेंज ऑन द फ्लॉप. बट वी डोंट नो व्हाट द टर्न विल ब्रिंग एंड वी माइट हैव द वर्स्ट हैंड ऑन द टर्न. इसका मतलब ये है कि दिस इज अ वेरी डायनेमिक बोर्ड. नट्स ऑन डायनेमिक्स बोर्ड्स चेंज वेरी ऑफन. ओके, सो ऑन डायनेमिक बोर्ड्स वी हैव टू बी पिकिंग बिगर साइजेस. सो इस बोर्ड पे इन वर्सेस दीज टू प्लेयर्स, अगेन आई थिंक आई विल गो फॉर मैक्स एक्सप्लॉइट. आई थिंक इन थ्योरी में वी वॉन्ट टू बी बेटिंग समथिंग लाइक 65-70%, मे बी इवन स्मॉलर बिकॉज इट्स अ मल्टीवे पॉट. सो थ्योरी में शायद 40% इज द प्ले, बट वर्सेज दीज टू रेंजेस आई वुड पिक अ बिगर साइज. अगेन थ्योरी यहाँ पे ज़्यादा सोचनी नहीं, बिकॉज थ्योरी में स्मॉल ब्लाइंड शुडंट हैव अ कॉलिंग रेंज इन अ हाई रेक एनवायरमेंट. सो वी हैव टू इग्नोर थ्योरी एंड वी जस्ट हैव टू प्ले maximally exploitative versus these two guys. So I think picking very big size should be the play. I would bet something like 8.2, 8.5, 90% pot should be the bet. Half pot is very small. Yeah, इसमें सोचो हमने half pot पे क्या करा bro. इसको पूरा poker game is about pot odds. तो अगर हमने उसे 26% pot odds दे रहे हैं, उसके flush draw के पास 9 outs हैं, तो उसकी 36% equity है. If he folds his flush draw, it's a mistake. उसके गट शॉट के पास, लेट्स से ही हैज अ हैंड लाइक 10-9 ऑफ क्लब्स, ही हैज 4 आउट्स विच इज 16% इक्विटी. एंड देन उसका आउट अगर लग गया तो सोचो कितनी इंप्लाइड आउट है उसके पास. सो इवन इफ ही फोल्ड हैंड लाइक 10-9, दिस इस बिग एस पी आर सिचुएशन में ही शुड बी कॉलिंग, बिकॉज इंप्लाइड आउट्स बहुत ज्यादा हैं. स्मॉल एस पी आर में इंप्लाइड आउट्स कम होते हैं, बट यहाँ पे ही कैन मेक अ वाइडर कॉल ऑन द फ्लॉप टू इन द होप्स की वेन ही हिट्स इज magic out, he will get enough payment. So I think this bet size is actually a very big mistake. I think this is what we should pluribus ka ek maine hand dekha tha jis AI ne abhi world ke best poker players ko haraya hai. Pluribus in spots mein actually 2x pot bhi karta hai. To pehle hand se socho hum karne ki koshish kya kar rahe hain. We are trying to give them poor odds. One, we are trying to deny equity. Two,
is a small bet sizing really doing that? I don't think so. So this is a spot where we should be betting very big. Five big blinds is not achieving anything. Okay. And on the turn, his flush draws get there. 10-9, 8-9 kind of hands will fold. King Jack is the hand jisse apne ko 3 street mil sakti hai, but we block King Jack massively. So I think on the turn we just have to, I don't know man, versus like checking back set, top set seems very tight, but iski range mein aur kaun se aise hands hai jinse mein 3 street mil rahi hai. Can you think of many hands? Maybe Ace Jack with the Ace of Heart. But apart from that, I don't see any other hands giving us much value. Plus, mere ko is bande ke bahut strong region. I have played so many hands versus these guys. His range is gonna be way more flush draw heavy on the flop than it is gonna be gut shot heavy. So 8-9, 10-9 se zyada iske paas yahan pe flushes honge. So versus his flushes, I don't want to get into a situation where I bet any jams, because then I'll be fucked. So I don't mind just checking back, and agar check back karunga river pe mere paas bahut easy call hogi once he bets, because then I know he will turn his gut shots into bluffs jinse wo paisa milega. But if I bet the turn, how am I making money? His gut shots are folding, his flush draws are jamming, and third is if his gut shots turn themselves into a bluff, I am fucked. If he turns a hand like queen jack with the queen of heart or the ace of heart, ace jack with the ace of heart, I am fucked. So is SPR situation mein I can't bet call kings, right? So it's a better ye to check back. Is bande ke against to ye hai. If you're playing versus an unknown, I think betting is fine. Unknown ke against you can bet fold, bet call given the size. Is bande ke against you will have to bet fold. And I don't want to fold a hand as strong as pocket kings. So again, I can see why betting fives is good, because you unblock king jack. But kings ke saath apan king jack jo ki iska likely combination hai jo value dega, wo hum massively block kar rahe hain. So yeah, Nitesh says he is a bit loose free, so he still has 5-7 jack 7 5-7. 5-7s flop pe check call kyun karenge? 5-7s 5-7 jack 7, he doesn't have those hands on the turn, right? So 5-7 suited, 7s 5s small blind ki range mein abhi hai nahi. Abhi hai nahi ye sare hands uski range mein. Okay, Nitesh says nahi, fair enough. So I think turn pe checking back is fine. I know again ki bahut tight check back hai, but just think about it ki uski range construction kaisa hai, aur agar if you think ki uski range mein massively flushes hain, then checking back is not bad. Win still high. Yeah, again ye hands maine honestly replay nahi kare hai, but again I just think Nitesh thoda unlucky ho gaya, he's running into the nuts. But apan bet sizes aisi chun rahe hain ki ya aisi streets pe bet kar rahe hain ki wo banda nuts hi dikhayega. Bhai yahan pe dekho fold ho jata to apni bet smart tab bhi smart nahi lagti. Agar humne bet kiya aur he folds, then we actually lost value, because jo hands uske fold kar rahe the wo hands were hands like 10 9 8 9. So that is also not good. Jab action milega to wo aise raise hogi. Even I think yahan pe it's very hard for him to have anything worse. I don't think he's, yeah, how can he have anything but a flush here? Maybe he can have ace jack with the ace of heart sometimes, but mere paas aisi koi reads hai nahi. So I think I need 27% equity, aur mere outs kitne hain mujhe bas yahi sochna hai. Mere outs hain 3 fives, 3 sevens, 3 jacks which is 9 and 1 king. So 10 outs hain, 20% equity roughly hai, 27 chahiye. So becomes a clear fold. Yeah, this is the reason why I think iski bet size bhi dekho kitni achhi hai yaar. Usne अपने को बुरे ऑड्स दिए, अपने से कॉल भी ली, एंड अब उसके जो ब्लफ्स हैं 10-9 वो भी गेट देयर. 8-9 पिक्स अप शोडाउन, सो 8-9 माइट नॉट ब्लफ, आई डोंट नो. एंड एस जैक आई थिंक इजंट लाइक पॉपुलेशन इजंट, इफ ही हैज एस जैक और क्वीन जैक विद द क्वीन ऑफ हार्ट फॉर सम रीजन, आई थिंक दैट्स प्रीटी बैड एस. बट yeah man, this is gonna be a cooler. I think you can, I don't, let me river ki call up ho nahi kar raha hu, 25% apne ko correct hona. I don't think I'm 8% bhi correct hai, but I don't blame this call. I think turn
This call is lesser of a mistake than turn 11 big blind bet. So yeah. take note on the guy and move ahead. Again, ye hand mein ek cheez hamesha yaad rakhni hai bhai ki turn sirf is bande ke against check hai. Kin players ke against check nahi hai, randoms ke against check nahi hai. Kyun? Kyunki randoms are not only peeling like a very condensed range. Condensed range bole to iski range humne kitni face up kar di thi ki ye reg hai but weak reg hai. Ye aisa reg nahi hai ki he is calling hands like Jack 7 off suit on the small blind, right? But there are some players who do that. Unke against turn check back karna will be a massive mistake kyunki single heart hand se hame value chahiye. So it all comes down to, or it all boils down to, what do you think of your opponent? If you think your opponent is getting to the turn with only flush draws and gut shots, then the turn becomes a check. But if you think you're up against an opponent who will reach the turn with likely weaker hands, maybe 10s with the 10 of heart, maybe 9s with the 9 of heart, maybe 8s with the 8s of heart, agar ye kind of hands ke saath wo turn pe pahunch raha hai, then the bet is good and you can maybe check back some rivers, you can value bet on some rivers. Is particular opponent ke against turn should have been a check. And hamesha ye dhyan do, ye check kyun hai? Kyunki aap dekho SPR ka play hai. Agar iske waise yahan pe turn pe 25 big blind hoti hai, just jamming the turn is also fine with your top set. Why? Because there is no way we can fold top set with one SPR situation. Flush hai to hai bhai, we can still outdraw you on the river. And one SPR situation, he will get the money in with hands like ace jack as well with the ace of heart. But when the SPR is close to 4, even a hand like top set on a board which has a flush is not that strong. It is strong, but we can get into spots where we will be getting the money in when we are at a massive equity disadvantage because of how many flushes are there in the small blinds range. So range versus range interaction samajhna hai apne ko, aur kis SPR pe relative hand strength kitni hai, ye basic samajhna, yehi no limit hold'em ka basic fundamental hai. I think river sahi hai, river pe bahut mushkil hai fold karna, main bhi shayad call hi kar deta, but turn pe bet nahi karni thi. Okay, moving on to the next one. Let me see the questions in the chat. Hi, Vincent says, we are live, no delay. Yes, Vinay. Nitesh says, but we still call like a fucking... river ki... Yeah, turn ki I think fold karna chahiye. But again, mushkil hai. Dekho, main apni secret batata hoon. Mere se... होल्डम में वन पेयर फोल्ड नहीं होता, इस वजह से मैं टर्न चेक बैक करने के लिए बोल रहा हूँ क्योंकि बेट फोल्ड मेरे से होने नहीं वाला. बिकॉज मैं बेट फोल्ड सेट कर नहीं सकता इसलिए मैं बेट नहीं करता हूँ. ये बेसिक फंडा है. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बेट करो तो फोल्ड करो, इसलिए मैंने कहा कि अगर मैं रिवर पर ऐसे पहुँचा हूँ तो मेरे से रिवर पर टॉप सेट फोल्ड करना बहुत मुश्किल है इन एन SPR ऑफ 0.5. बट आई डोंट गेट टू द SPR क्योंकि मैंने ये अपने पोकर में ये डिसिप्लिन सेट कर रखे हैं. जब टर्न मुझे बेट करना है तो पहले एक लेवल ऑलवेज प्लान व्हाट योर एक्शन इज गोना बी इन नो लिमिट होल्डम फॉर फ्यूचर स्ट्रीट्स. कि ओके आई हैव टॉप सेट बट व्हाट इज माय प्लान इफ आई गेट चेक रेस्ड, व्हाट इज माय प्लान इफ आई गेट चेक कॉल्ड, व्हाट एम आई डूइंग ऑन फ्यूचर स्ट्रीट. दिस इज व्हाई वी हैव टू स्टडी. वी कैन नॉट फिगर ऑल दिस आउट ऑन द गो. अगर ये ऑन द गो फिगर आउट करोगे तो देखो अभी पॉट में हमने शायद 10 बिग ब्लाइंड डाली थी बट अब हमने टर्न पर गलत डिसीजन लिया तो उस वजह से 10 की जगह हमने 80 big blind और डाल दी when we were behind, right? So ये चीज़ें avoid हो सकती हैं अगर हम थोड़े और mindful हैं, अगर हम button दबाने से पहले थोड़ा और time लें, थोड़ा और सोचें कि अच्छा future planning करो. हमने future planning नहीं करनी, देखा अच्छा top set चलो bet करते हैं, value तो मिल रही है. But I think ये बहुत easy या shortcut type का वो हो गया. इसमें थोड़ा और सोचते तो यहाँ पे ये spot पे तुम्हें पता है कि जितनी वैल्यू मिल रही है उससे ज्यादा वैल्यू दे देंगे अपन. ओके कमिंग टू द नेक्स्ट वन. वेरी इजी, वेरी लुक्रेटिव लाइनअप, रेज अ लॉट ऑन द फ्लॉप, बेट क्वार्टर पॉट, गुड बेट साइज, एंड ऑन द टर्न, या आई थिंक टर्न, इफ यू थिंक ही इज अ गाय विल फोल्ड एस एक्सेस ऑन द टर्न, आई थिंक दिस बिकम्स अ गुड बैरल, अदरवाइज जस्ट चेक बैक. Personally, I like checking back. Yeah, good. Okay, we get there on the river. He bets pot.
I think we just have to jam. Very easy jam. Not much to be said. Yeah, very good. Excellent. Perfect bet size. Yeah. Nice. And he had a spock. What the fuck? Yeah, this is fine. ये तो अपने को cooler है, अपने को हारना है. River पे अपने को ये पूछना है कि क्या अपने को value मिल रही है कि नहीं. And इसकी bet size, when he picks this bet size on the river, he is basically saying he has trips plus. Trips plus में क्या क्या आता है? Trips आ रहे हैं, full houses आ रहे हैं, flushes आ रहे हैं. अब flushes में I don't think nut flush draw flop पे check call कर रहा है, कई बार check raise करेगा. So nut flushes की range में 100% frequency से कम है. Maybe he has nut flushes 60% of the time. उसमें से भी टॉप नेट फ्लशेज नहीं है बिकॉज एस किंग, एस क्वीन, एस जैक, एस टेन, ये सारे स्पेड्स वुड हैव थ्री बेट प्री फ्लॉप, राइट. सो इसके पास नेट फ्लशेज कौन से बचे? एस फोर ऑफ स्पेड्स, एस सिक्स ऑफ स्पेड्स, एस सेवन ऑफ स्पेड्स एंड एस एट ऑफ स्पेड्स, राइट. फोर कॉम्बिनेशन ऑफ दीज. उसमें से आई थिंक एस फोर ऑफ स्पेड्स प्रॉब्ली फ्लॉप पे चेक रेस करेगा बिकॉज इट हैड अ गट शॉट टू गो अलॉन्ग विद इट. सो तीन नेट फ्लश कॉम्बिनेशन इसके रेंज में बचे. उसके अलावा बाकी सारे स्मॉलर flushes like 10 9 jack 10 queen 10 queen jack, all those random shit. 10 9 nahi ho sakta because we block the 9, but 7 8 suited, all those other stuff. And then he has some ace 3 which called preflop, even ace 3 offsuit bhi hai because random hai. So I think clear jam hai. Of course uski top of the range mein jab hum run karenge, when we run into ace 4 we'll look like a fool, when we run into 4 6 we'll look like a fool, when we'll 4 6 of spades, when we'll run into 3-5 we look like a fool, and that's what happened. We look like a fool with 5s, but I think the play is very very good. Long term this will be printing money. Not much to be said about this hand. I think river pe kuch bhi aur size jana would have been a mistake. Jab usne bol diya uski range itni polarized hai, so we just have to think about acha kaun se hand jahan pe should be jamming. I think nut flushes, second nut flushes, boats should be jamming, and then with your one pair hands you should be calling any flush which is maybe a 10 high flush or below, maybe a jack high flush or below should be calling. I think that's the play. Maybe queen high flush you can raise, depends on what you think of the guy. Ye main tum logon pe chhod dunga, figure it out. In spots ki exact answers nahi hai, you just have to think ki villain ke paas kitne combinations hain jo mere se kharab hai aur mujhe value denge. To Rachit says, can we just call on river, not shoving? Nahi, calling would be a mistake in my opinion. King high flush is too strong. Of course, हमें पता थोड़ी कि पंजी है यार, पंजी दिख रही है तो of course फिर तो कॉल भी नहीं, फिर तो फोल्ड है. बट विद हिज वर्सेज हिज एंटायर रेंज कंस्ट्रक्शन यहाँ पे बहुत वैल्यू है टू बी, अपने को जाम करना बहुत जरूरी है. नितेश सेज, हाँ माई क्वेश्चन इज ओनली ऑन रिवर, हमारे जाम पे वैल्यू मिलेगी 100%. 6 7 7 8 8 10 ace 3 ace 7 ace 4, ये सारे हैंड्स में वैल्यू दे रहे हैं. 4 6 मे बी अ हैंड लाइक आई डोंट नो किंग 3 सूटेड सब वैल्यू देगा. प्लस प्री फ्लॉप उसने कॉल करी है ब्रो, राइट. यहाँ पे इसकी रेंज इज गोना बी सो सो वाइड कि क्लियर जैम है. आई लाइक द जैम. अगर कभी भी दो स्पॉट्स में कंफ्यूज्ड हो कि क्या स्पॉट लेना चाहिए, ऑलवेज मेक द मिस्टेक ऑन द अग्रेसिव साइड नो लिमिट होल्डम में. कि ये मेरे कोच ने मुझे सिखाया था एक्चुअली, मेरा इस चीज़ के बारे में, मैं इस थ्योरी के बारे में मुझे, मैं क्रेडिट नहीं लूँगा. जब मैं यंग था तो मेरे को एक कोच ने सिखाया था कि जब भी किन्हीं दो स्पॉट्स में कन्फ्यूज हो इन गेम, मान लो 10 सेकेंड मिलते हैं डिसाइड करने के लिए और कन्फ्यूजन है कि क्या स्ट्रैटेजी ऑप्शन चुनना चाहिए, तो ऑलवेज मेक द मिस्टेक ऑन पिकिंग द स्ट्रेटेजिक ऑप्शन विच इज ऑन द अग्रेसिव साइड. यूजली इसका एक एक्सेप्शन है, वेन देर आर आई सी एम इम्प्लीकेशन देन ऑलवेज मेक अ मिस्टेक ऑन द टाइटर साइड. सो अगर हम यहाँ पर रिवर पर आएँ और हमारे ऊपर क्वेश्चन है कि यार शिट कॉलिंग इज ऑल्सो फाइन, जैमिंग इज ऑल्सो फाइन, क्या करूँ, श्योर नहीं हो, दोनों क्लोज है, तो अगर श्योर नहीं हो देन जैम. एंड अगर यही आई सी एम मान लो फाइनल थ्री टेबल में ये स्पॉट पर हो और श्योर नहीं हो देन कॉल. बट अगर फाइनल टेबल नहीं है किसी टूर्नामेंट की, देन हमेशा मेक द मिस्टेक ऑन द अग्रेसिव साइड. दिस आइडिया विल मेक यू अ लॉट ऑफ मनी इन योर एंटायर पोकर करियर. एंड इफ विलन इज 100 बिग डीप, हाउ मच आर वी रेजिंग एंड वी फोल्डिंग टू अ जैम? इफ विलन इज 100 बिग ब्लाइंड्स डीप, आई वुड गो 35 एंड फोल्ड. 35 एंड फोल्ड शुड बी फाइन. नितेश, मेरे कोच ने भी सिखाया था
गलती हमेशा एग्रो साइड पे करो, भर दिया स्क्रीन ओवर. ओह शिट. निखिल हैज अ क्वेश्चन. निखिल सेज, सिली क्वेश्चन, योर जैम ऑन रिवर ओनली गेट्स कॉल्ड बाय बेटर. What hands will give you value? Nut straight. Sorry, it may be a childish question. Ace-3 would fold. Why will Ace-3 fold? Why will Ace-3 fold? Ace-3 has to call 40 to win like 100. And he is not a guy who's thinking about ranges. Wo range ke baare mein thodi soch raha. Hum range ke baare mein nahi soch paate. Nitesh is a guy who studies every day. Who plays every day. Even then, Nitesh se yahan pe turn pe mistake hui. Nitesh कंसिस्टेंटली एफर्ट कर रहा है उसकी रेंज के सोचने का, उसकी रेंज एनालाइज करने का, उसकी रेंज पे बेट साइज, परफेक्ट बेट साइज चुनने का. बट इवन देन नितेश से मिस्टेक हुई. सो वो बंदा, देर इज नो चांस, देर इज नो सिनेरियो दैट दिस गाय फोल्ड्स एनीथिंग बेटर देन अ थ्री. जीरो चांस. अगर उसके पास थ्री से बेटर कुछ भी है, इज नेवर फोल्डिंग. ये इफ यू थिंक पीपल आर फोल्डिंग एज थ्री है, देन दैट्स अ वेरी बैड रीड इन माई ओपिनियन. एंड कौन से वर्स्ट हैंड से कॉल मिल रही है? एज आई सेड, मैंने बताया, 6-7 ऑफ स्पेड्स, 8-7 ऑफ स्पेड्स, क्वीन जैक ऑफ स्पेड्स, जैक 10 ऑफ स्पेड्स, जैक 7 ऑफ स्पेड्स, बहुत है. देर आर हीप्स. 4-6 सूटेड इसकी रेंज में है. Ace-3 सूटेड, King-3 सूटेड, Ace-3 ऑफ सूट, दीज आर इनफ कॉम्बिनेशंस. जो कॉम्बिनेशन से हार रहे हैं हम लोग, वो सिर्फ पॉकेट फाइव्स हैं. पॉकेट फाइव्स, पॉकेट डूसेस, पॉकेट सेवन्स. And may I don't know pocket deuces hain bhi ki nahi, pocket sevens hain bhi ki nahi, maybe three bets pre flop. And ace x suited ki sirf 3 ya 4 combination hai jaisa maine giraya tha, to zara combinations hum haar nahi rahe, to clear jam hai. On to the next hand. Okay, is bande ke upar I won't go into what exact reads I have. I think rex ke upar main reads yahan bolna nahi chahunga. Because these are the guys in say I play every day. I think just 3 betting here should be the play. Never call. I think size should be 14. Call? Ye to bahut badi mistake hai. This is burning money. Is hand mein once you call, jaise hi apne call laga, only person who's winning money is rake. So you, this guy is paying money to the rake, you are paying money to the rake. What are you doing? Never call. Again, I don't want to get into the details, but just 3 bet. बट अगर ये पता था कि फ्लॉप ही आना है तो इग्नोर वॉट ऐसे वोट वो सॉरी फिश है. क्यों 3 बैट करके उसे फ्लॉप फोल्ड कराएं जब हम सेट लगा सकते हैं? आई थिंक चेक टर्न शुड बी अ बेट. नितेश, दिस माइट बी अ मिस्क्लिक, ऑलवेज 3 बैटिंग. ओके, दैट इज फेयर इनफ. टर्न आई थिंक इज अ बेट. या आई डोंट लाइक द चेक. इसमें चेक में प्रॉब्लम क्या है कि इस किंग को कई लोग ऐसे देखते हैं कि यार शिट किंग लग गया है, अब मैं एस किंग को चेक रेज मारूंगा, विच इज ग्रेट. बट एस किंग से तो अपने को बेट करके भी पैसे या रेज मिल ही रहे हैं. बट वाई डू यू वॉन्ट हिम टू सी अ फ्री रिवर विद हैंड्स लाइक पॉकेट सिक्स, पॉकेट सिक्सेस, पॉकेट सेवन्स, मे बी एस फोर को फ्री रिवर, वो सब क्यों दो? मे बी क्वीन जैक ये चेक बैक कर ले, मे बी एस जैक ही थिंक्स की बेट नहीं कर सकता, ही चेक्स बैक. वाई डू यू वॉन्ट टू गेट like let them see the free river. And agar ace king uske paas hai, you can bet and he might raise, you can 4 bet. Uske paas king queen hai, then you will ensure 2 big streets of value. Yeah, I don't think yahan pe checking makes sense. You want to be yahan pe apne paas aisa nahi ki betting range hai hi nahi, right? Kyunki we want to be semi bluffing some 5 6s, some 4 5, some flush draws. So agar hamari betting range is turn pe hai, तो टेन्स, डूसेस, थ्रीज एंड किंग्स, किंग्स तो हो नहीं सकते, बट टेन डूसेस थ्रीज अगर हैं तो दोज हैव टू बी द फर्स्ट कैंडिडेट्स जो उस बैटिंग रेंज में फिट हों. तो टेन्स को चेक करना आई थिंक ये बहुत ज़्यादा, मैं ये नहीं कहूँगा टाइट है, बिकॉज आई नो ये हम ट्रिकी खेल रहे हैं, हम टाइट थोड़ी हैं, डर थोड़ी ना किंग्स टेन्स के साथ. आई थिंक बहुत ट्रिकी है ये. इससे बेटर ये है टू चेक अ हैंड लाइक टेन डूस सूटेड इफ यू हैव दैट इन योर रेंज. दिस इज अ क्लियर बैट. Overpot, I think. Yeah, I think. What do I think of his range? I won't say much, but I think this is a clear raise. Something like 35 should be the play. ये तो यार ये सोचो अभी यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं. यहाँ पे उसने कह दिया he either has a strong king x or a very high equity draw
एंड उसमें से हो गया क्या, रिवर पे स्ट्रॉन्ग किंग एक्स माइट बेट माइट नॉट बेट एंड हाई इक्विटी ड्रॉ विल डेफिनेटली नॉट बेट इफ ही मिसेस राइट. सो स्ट्रॉन्ग किंग एक्स से तो देखो हमें एक स्ट्रीट रिवर में मिलेगी बट ही माइट फोल्ड इफ ही चेक रेज द रिवर एंड उसके हाई इक्विटी ड्रॉ से अपने को रिवर पे पक्का है कि वैल्यू नहीं मिलेगी. सो इट्स सो इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू गेट द एंटायर मनी इन राइट नाउ प्लस पनिश हिम ऑन द टर्न फॉर पिकिंग दिस बेट साइज. तो कॉल करके तो हमने कुछ नहीं किया, हमने अगेन इस स्पॉट में हम लोग ट्रिकी खेल गए, हम उसे अब उसका हैंड परफेक्टली खेलने दे रहे हैं. व्हाट ही विल डू इज ही विल चेक बैक द रिवर व्हेन ही मिसेस हिज ड्रॉज, जब उसके क्लब्स मिस हो गए वो चेक बैक कर लेगा और अपना किंग एक्स से वो बेट करेगा जिसको हम रेज करेंगे वो किंग एक्स से हम फ्लॉप टर्न पे ही चेक रेज करके पैसा ले सकते हैं. लाइक इफ ही हैज एस किंग ही इज नॉट फोल्डिंग एनी चेक रेज बट ही वोंट पे यू मोर मनी विद हैंड्स लाइक 7-8 ऑफ क्लब्स, हैंड्स लाइक एस 6 ऑफ क्लब्स when he misses. So I think calling here is ye call tab sahi hai when you know ki acha ye apne random hands ke random shit hands ke sath river pe bet karega. Shit hands bole to 7-8 of clubs maan lo agar miss ho gaya to bet karega. I don't think people do that. So yeah, ab river aise hai ki is river pe hum check raise bhi nahi maar payenge because he can have queen jack and also this river is so annoying ki now if he overpots like you are fucked. Why? Because he knows ki tumhari range mein सारे क्वीन जैक्स हैं, 16 कॉम्बिनेशन ऑफ क्वीन जैक होते हैं, 16 के 16 हमारी रेंज में हैं एंड नाउ इफ ही डिसाइड्स टू लाइक 3x पॉट यू आर फक्ड विद योर टेंस बिकॉज व्हेन यू हैव व्हेन योर रेंज हैज ऑल द नट्स इट इज वेरी हार्ड फॉर हिम टू बी ब्लफिंग. सो ओके सो ही पिक्ड अ साइज जिसके अगेंस्ट वी जस्ट हैव टू क्लोज आवर आईज एंड कॉल एंड होप ही हैज एस किंग और अ मिस फ्लश ड्रॉ. बट आई थिंक रिवर कॉल तो स्टैंडर्ड है, रिवर पर रेस करने का कोई पॉइंट नहीं है, वो अपने ब्लफ्स फोल्ड कर देगा, अपने किंग एक्स फोल्ड कर देगा एंड ही विल ओनली कॉल विद स्ट्रेट्स. बट टर्न पे मैसिव इक्विटी, यहाँ पे विन रेट पूरा अपन ने उड़ा दिया है, यहाँ पे ही पूरा पैसा बन रहा है. होल्डम इज वेरी सोफिस्टिकेटेड, सी एवरी रेग, ये जो मेरी स्ट्रीम है इसको भी जितने भी रेग्स हैं ये सारे देख रहे होंगे तो कल वो कुछ ना कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट करेंगे राइट. तो अपन का एज कहाँ पे आएगा, अपना एज वहाँ पे आएगा कि हम उन रेग्स को उन गेम स्ट्रीट्स पे ले जाएं जो उन्होंने पढ़ाई नहीं करी है. तो इस गेम इस टर्न पे व्हेन ही ओवरपॉट्स एंड यू रेज दैट इज नॉट अ साइज दिस गाय हैज स्टडीड. यू वांट टू टेक दिस गाय और टेक दिस रेग टू दैट साइजेस. होल्डम धीरे धीरे बहुत टफ होता जा रहा है, यू हैव टू बी वेरी शार्प. आई थिंक टर्न पे मिसिंग द चेक रेज इज अ बिग मिस्टेक. रिवर आई थिंक आई डोंट थिंक यू वुड जैम, कॉल इज द प्ले. हाँ नो यहाँ पे जैम करके हम नहीं कह रहे उसकी रेंज में क्वीन जैक है ही नहीं बट क्वीन जैक उसकी रेंज में पूरे हैं तो ये अपन ने मैसिवली ओवर प्ले कर दिया. 16 कॉम्बिनेशन उसकी रेंज में भी है भाई क्वीन जैक के राइट, ही इज ओपनिंग क्वीन जैक ऑफ सूट्स एज वेल एंड सोचो अगर जैम कर रहे हो तो किससे वैल्यू ले रहे हो. पॉकेट नाइन्स हो नहीं सकते, दे आर नॉट ओवर पॉटिंग द टर्न. पॉकेट किंग्स उसके पास हो नहीं सकते बिकॉज दे आर नॉट चेकिंग बैक द फ्लॉप. किंग टेन हो नहीं सकता बिकॉज ही इज नॉट He is not checking the flop with king 10. So when you pick this size, what are you trying to get value from? उसके पास कोई भी ऐसा hand नहीं है जिसको जो हमें value दे दे. Two pairs उसके पास है नहीं. अब अगर two pairs नहीं है, sets नहीं है तो फिर call आएगी किससे? Straight से ही आएगी. कुछ और तो हमने छोड़ा ही नहीं उसकी range में. तो इस ये तो unfortunate है कि वो अपना straight दिखा रहा है यार, हमेशा nuts पे run हो रहे हैं तो ऑफकोर्स ये हैंड हम थोड़े सिली लगेंगे बट यहाँ पे रिवर पे सोचो कि हमने अपना हैंड ओवर प्ले किया है, टर्न पे अंडर प्ले किया है, रिवर पे ओवर प्ले किया है. ये रिवर पे कॉल है ही इन लोगों की. यहाँ जब उसको पता है कि तुम्हारे रेंज में सारे क्वीन जैक हैं, डू यू थिंक ही इज अ गाय हु इज बेटिंग एस किंग फॉर दिस साइज? दिस इज अ क्वेश्चन वी वॉन्ट टू बी आस्किंग आवर सेल्व्स. डू वी थिंक ही इज अ गाय हु इज बेटिंग किंग क्वीन फॉर दिस साइज? डू यू थिंक ही इज अ गाय हु विल कॉल 100 बिग ब्लाइंड्स इन अ 50 बिग ब्लाइंड पॉट? ये सारे क्वेश्चंस पूछने बहुत जरूरी हैं. तो लेट्स सी, नितेश सेज टर्न कार्ड तो उसकी रेंज है ना, हाउ कैन वी बैरल इट? मिस क्लिक प्री हुआ है, अब तो बेट करना गलती नहीं होगा. टर्न नहीं, देखो नितेश गुड वेरी गुड क्वेश्चन कि टर्न कार्ड उसकी रेंज है, हाउ कैन वी बैरल इट? हम बैरल नहीं कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि देखो टर्न कार्ड में उसके पास पोलराइजेशन एडवांटेज है. पोलराइजेशन एडवांटेज बोलना मतलब ही हैज मोर किंग्स देन अस, करेक्ट? यही फंडा तुम पूछ रहे हो राइट. बट ये सोचो कि क्या इस स्पॉट में उसके पास टर्न पे वो किंग्स के साथ आ रहा है? तो अगर हमें एक सॉल्वर की तरह सोचना है तो हमें हर स्ट्रीट पे उसकी रेंज से क्या क्या निकल रहा है वो हटाओ भी. तो
अगर हमने फ्लॉप चेक कॉल किया होता इस टर्न पे, कभी कभी चेक कॉल कर सकते हैं, मैं कह रहा हूँ करना चाहिए नहीं करना चाहिए नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ कर सकते हैं, ये बात मान के कि उसके पास पॉकेट किंग्स हैं, बट ये सोचना कि टर्न कार्ड उसकी रेंज के लिए है, ही हैज़ पॉकेट किंग्स वी डोंट हैव इट, ऐसा थोड़ी है. ही हैज़ एस किंग विच वी डोंट, विच आई एग्री, वो 16 कॉम्बिनेशन हैं, बट देन ही अब वी हैव पॉकेट डूसेस, पॉकेट थ्रीज, पॉकेट टेंस विच ही डजेंट, वी हैव पॉकेट, वी हैव किंग टेन विच ही डजेंट राइट बिकॉज ही चेक बैक द फ्लॉप. सो उसका एस किंग हैज टेकन द लीड बट वी हैव अ सेट एडवांटेज, और हमेशा इस टर्न पे आफ्टर द फ्लॉप गोज चेक चेक यू हैव मोर नट्स देन द विलन. वाई? बिकॉज यू हैव पॉकेट थ्रीज, यू हैव पॉकेट डूसेज, यू हैव पॉकेट टेंस, ही नेवर हैज दोज, ही हैज द एस किंग एडवांटेज विच इज देयर, बट सेट एडवांटेज अपने पास है. तो दिस इज एक्चुअली अ टर्न विच इज वेरी गुड फॉर द स्मॉल ब्लाइंड आफ्टर द फ्लॉप गोज चेक चेक. सो ये चीज हमेशा ध्यान रखो. Nitesh says, polarize bet per ace, please talk more about it, I never do this, gotta get that in game. Polarize, polarize raise means it is nuts or air, right? But no limit hold'em mein, there is no such thing as the nuts before the river is dealt. Does that make sense? Pocket aces is the nuts pre-flop, but can you guarantee pocket aces will be the nuts on any run out? No, right? सो नट्स और एयर की सिचुएशन सिर्फ और सिर्फ रिवर पे एप्लीकेबल होती है. द आइडिया ऑफ पोलराइज बेट्स इज ओनली एप्लीकेबल ऑन द रिवर. हिज रेंज इज वेरी स्ट्रॉन्ग एंड वेरी पोलराइज इज ट्रू, बट उसकी रेंज में एब्सोल्यूट नट्स और एब्सोल्यूट एयर है ये कहना गलत है टिल द रिवर इज डेल्ट. इसका मतलब ये है कि इस टर्न पे वेन यू ओवर पॉट्स उसके पास सेमी ब्लफ्स भी तो होंगे, उसके पास कुछ रैंडम ब्लफ्स भी तो होंगे, उसके पास कई नटेड हैंड्स भी होंगे. ऑफ कोर्स ही विल हैव सम एस किंग्स फॉर श्योर, बट नटेड हैंड्स से भी तुम अहेड हो, उसके पास पॉकेट किंग्स तो नहीं हो सकते. तो टर्न पे उसकी एंटायर बेटिंग रेंज से हम मैसिवली अहेड हैं, बट अ पार्ट ऑफ हिज बेटिंग रेंज विल आउटड्रॉ अस ऑन द रिवर. ही विल गेट देयर विद हिज क्लब्स, ही विल गेट देयर विद हिज क्वीन जैक्स. सो वी मस्ट पनिश हिम फॉर पिकिंग अ रैंडम बेट साइज. लाइक इस टर्न पे उसके पास हमसे ज्यादा नट्स थोड़ी है, हमारे पास उससे ज्यादा नट्स हैं. तो ही इज पिकिंग अ बिगर बेट साइज वेयर वी हैव मोर नट्स देन हिम, तो वी शुड एक्चुअली पनिश हिम बाय गोइंग 40, इवन बिगर देन व्हाट यू शुड इन थ्योरी, बिकॉज इसकी रेंज यहाँ पे इज सो अनबैलेंस्ड. उस थ्योरी में ये बेट साइज इसके पास होनी नहीं चाहिए, बट ये यहाँ पे पिक कर रहा है. तो यहाँ पे गिव हिम द पेन ब्रो, दिस इज द स्पॉट टू गिव हिम पेन. आई थिंक 40 शुड बी द प्ले. Nova Sky says polarized range doesn't apply on flops and turn. Yeah, that's the point. There is no such thing as nuts or air before the river is dealt. Only thing they are trying to say is when I pick the biggest bet size, I'm not betting my medium strength hands. He's not saying that there's nuts or air. Nuts kuch hai nahi. Flop turn pe king's nuts thodi hai. King's nuts turn pe ho sakta, but it is not going to be the nuts till the hand is over. King's can be outdrawn, right? So kings is just a very high equity draw on the turn. Does that make sense? Tens is just a very high equity draw on the turn. Aces is a very high equity draw on the turn. Aces is not the nuts on the turn. Kings is not the nuts on the turn, right? Threes is a very high equity draw, but threes can be outdrawn on clubs, on nine, on an ace, on stuff like that, right? Like gut shots can reach there and can outdraw threes. So kings, tens, threes, ye sab ek high equity draw hai. Ye there is no such thing as draw, there is no such thing as nuts or air unless it's the river. River pe bhi actually fundamentally matlab nuts or air log bahut vaguely throw karte hain, excuse me, vaguely throw kar dete hain. They say ki matlab second nuts ko bhi wo log nuts keh dete hain, but effective nuts ये सारे फंडामेंटल जो टर्म्स हैं ये सिर्फ रिवर पे एप्लीकेबल हैं. अर्जुन शेट्टी, आई थिंक आई लाइक दैट कॉम्बिनेशन ऑफ ब्लफ 4-5 सूटेड वुड बी अ वेरी गुड चेक रेस. नितेश, आई वाज प्लानिंग टर्न चेक रेस बट इस साइज पे आई वाज लाइक ये क्या कंटिन्यू करेगा अपार्ट फ्रॉम ए के. कुछ ना करे कंटिन्यू वो कोई बात नहीं, हमें तो बस उसे पेन देना है. देखो, वी वॉन्ट टू पुट हिम इन अ स्पॉट वेयर ही इज इन अ पेनफुल सिचुएशन विद हिज ड्रॉज. वी वॉन्ट, देखो होल्डम ड्रॉज का गेम है. वेन वी गिव आर ओपोनेंट बैड ऑड्स विद हिज ड्रॉज, दैट्स वेयर ही विल लाइकली मेक अ मिस्टेक. सो हमें उसके एस किंग, वो अपने एस किंग के साथ क्या कर रहे हैं वो एक्चुअली इररिलेवेंट है. जैसे
जैसे पिछले स्पॉट्स में व्हेन यू रन इनटू द नट्स, नट्स में रन इन करना बहुत ज्यादा इररिलेवेंट है. लोग बाकी पार्ट ऑफ द रेंज के साथ क्या करेंगे इज वेयर आवर विन रेट इज मेड. तो वो अपने एस किंग के साथ करेंगे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता. एस किंग कॉल करे फोल्ड करे, वी आर नॉट मेकिंग मच मनी वर्सेस एस किंग. द मोस्ट बिकॉज एस किंग इज हाउ डू आई से, मतलब ये कह सकते हो कि एस किंग माइट नॉट फोल्ड, तो पूरा स्टैक ले सकते हैं विच इज देयर, बट गलतियां या मिस्टेक्स हम उससे कैसे करा रहे हैं. एस किंग एक्चुअली यहाँ पे कॉल करना इज नॉट अ मिस्टेक, एस किंग शुड बी अ कॉल. सो इवन इफ ही कॉल्स ही विल लूज द पॉट, बट दैट्स नॉट अ मिस्टेक. इट इज एस किंग इज अ पार्ट ऑफ हिज कॉलिंग रेंज बिकॉज दैट्स द टॉप ऑफ हिज बैटिंग रेंज ऑन द टर्न. सो ही शुड डिफेंड दैट बाय कॉलिंग. बट वेन ही कॉल्स लेट्स से अ हैंड लाइक 7-8 ऑफ क्लब्स वेन यू चेक रेज, दैट्स अ हैंड विच माइट हैव टू फोल्ड वर्सेज योर बेट साइज, बट ही एंड्स अप कॉलिंग. सो जो हैंड्स उसको फोल्ड करने हैं जब हम उनसे कॉल करवाएंगे, दैट इज वेन अपना विन रेट बढ़ रहा है. सी पोकर नेगेटिव सम गेम है. अगर रेक ना होता तो पोकर इज अ जीरो सम गेम. फॉर यू टू मेक मनी ही हैज टू मेक मिस्टेक्स, फॉर मी टू मेक मनी समवन एल्स हैज टू मेक मिस्टेक्स. सो या दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, कि जब रेक है तो मतलब नेगेटिव सम गेम है. कि अगर मैं और तुम अगर इक्वल स्किल प्लेयर हैं तो हम दोनों एक साल खेलेंगे, वी बोथ ऑफ अस विल बी ब्रोक. व्हाई? बिकॉज रेक सारा पैसा जीतेगा. सो इन अ नेगेटिव सम गेम वी हैव टू फोर्स पीपल टू मेक मिस्टेक्स. एस किंग इज नॉट गोना मेक अ मिस्टेक बाय कॉलिंग. एस किंग इज अ करेक्ट कॉल. आई थिंक आई एम रिपीटिंग द पॉइंट. आई थिंक यू गेट एन आइडिया. या नोवास्काया हैज अ पॉइंट. ही सेज पोलराइज रेंज डजंट अप्लाई ऑन फ्लॉप्स एंड टर्न्स बिकॉज हिज ब्लफ्स हैव इक्विटी. सो इफ अ हैंड हैज इक्विटी इट इज नॉट नेसेसरली एन एयर, इट इज जस्ट अ सेमी ब्लफ विच कैन बी द नट्स ऑन फ्यूचर स्ट्रीट. सो Nitesh says, gotta change SN to pain provider. Yeah, I think I agree. Alright, let's move on to the next hand. 3x. Oh, I think yeah, I squeeze kar raha hun. Calling is also fine. Yeah, I mix it between calling and 3-betting. I think both are fine. Check call flop should be the play. After it goes check check. Turn pe. Interesting spot. We do lose to ace 10. I think turn pe we should be raising. Why? Because do cheeze ho rahi hai. We do lose to king jack and jack 9, but we block them. And isko call karke river pe khelna bahut mushkil hai. I think I like the raise. No one is gonna have sets. Like he in me doesn't have 10s, 8s, aces, ace queen in me ke paas hai nahi. So basically इम्मी की रेंज से तो अपन काफ़ी अहेड है. पॉइंट इज स्मॉल ब्लाइंड के पास क्या हैंड्स हैं जिनसे हम बिहाइंड हो सकते हैं. तो एस क्वीन एस टेन होना नहीं चाहिए बिकॉज दोज हैंड्स आर 3-betting प्री फ्लॉप. बचा एस एट जिससे अपन बिहाइंड एंड वी कैन ऑल्सो आउटड्रॉ एस एट ऑन द रिवर. तो इनफ इक्विटी है वर्सेज एस एट एंड आई डोंट थिंक अपने को रेज करके वी हैव टू गो ब्रोक. वी कैन रेज एंड फोल्ड इफ द बैक रेज. बट इफ वी कॉल हम सारे डायमंड्स को फ्री रिवर दे रहे हैं and sare hands like king queen king 10 will see the river for free and un hands hum river pe value le bhi nahi sakte because if he checks what are we doing on blank rivers, right? Because ye banda bhi piche hai. So apne ko pata hai ace jack apna value hand turn pe hai but kai rivers mein wo value le nahi payenge. So I think turn pe hi value lena zaruri hai. So I think going something like I don't know bahut bada nahi jana, maybe something like 13 14 should be the play. Yeah, fold. Dekho teen options hain, raise, call or fold. Fold is obviously the worst strategy or the most dominated strategy. Why? Because clearly calling is plus EV because they can have worse hands than ace jack. So fold is out of question. Now the question is raise or call. I think both have some merits. I personally lean towards raising. I don't think calling is a mistake. This is fine. See, again on this river it's not a spot where we can bet ourselves because hum sare ace x have chop kara rahe hain. But apan check like check call also sucks. Why? Because now we are hoping only for a chop or we lose to king jack, maybe king 10. Yeah, so of course like this is what I was saying ki hand planning flop turn pe hame ye sochna hai ki rivers pe mera kya play hai aur hame ye bhi sochna hai jab main char call karunga to piche se emmi bhi call karega. So I think ye planning hum log thodi kam kar rahe hain. Planning kin turns pe mera play kya hai ye to socho.
जैक है और मुझे पता है टू रेज फोल्ड अ हैंड विच विद एज हाई एक्विटी विल सक बट जस्ट थिंक अबाउट इट यहाँ पे बंदे तुम्हें ए साइड से भी रेज नहीं करेंगे सो व्हेन दे फोर बेट यू कैन एक्चुअली बी श्योर दैट दे हैव अ स्ट्रेट एंड यू आर एक्चुअली ड्रॉइंग डेड सो यू कैन हैप्पीली फोल्ड सो आई थिंक यहाँ पे इस चीज से डरना कि अगर मैंने रेज किया फोर बेट पड़ी तो मैं क्या करूँगा आई थिंक इज अ लिटिल स्कैरी आई थिंक लिटिल टू स्केर्ड आई वुड से सो रेस करना चाहिए एंड गो फ्रॉम देयर या रिवर चेक इज गुड 18% एक्विटी चाहिए एंड आई थिंक अपने को कॉल करनी पड़ेगी बट आई कांट सी अ सिचुएशन वेयर वी आर एवर विनिंग ये पॉट में या इधर वी लूज और वी चॉप एंड जब दो लोगों ने कॉल कर लिया तो आई थिंक वी लूज मोर आई थिंक वी जस्ट हैव टू फोल्ड आई डोंट नो आई विल फोल्ड मैं फोल्ड कर देता हूँ मैं हीरो फोल्ड करने में I don't mind man, just turn पे गलती करिए river पे भी just fold है when it is actually 0 EV और minus EV दो ही options है you either chop or you lose so you yeah I think this is actually very clear fold because if you think that you are never winning 100% यकीन है कि कभी जीत नहीं रहे तो multi-way pot में how can this be a call I think very easy fold है I'm sorry I thought 18% equity है we should call and I'm going to change my answer. I think this is going to be a fold. But I... Oh boy. This is interesting. What are we repping? We are repping 10-8 ho sakta hai. Queen 10 ho sakta hai. 10. We can rep 10-8. We can rep queen 10. अरे ये तो मैंने सोचा ही नहीं चेक रहे से अच्छा आई लाइक द हार्ट बिहाइंड इट ओनली प्रॉब्लम इज कि वी आर नॉट रैपिंग किंग जैक एवर बिकॉज किंग जैक यहाँ पे इज नॉट रेजिंग यू माइट नॉट हैव किंग जैक आफ्टर यू कॉल द टर्न बिकॉज ऑफ द फ्लश ड्रॉ सो किंग जैक अपने पास है नहीं नितेश से अगर मिस्टेक करना है तो अगर मिस्टेक करो तो बूम आई लाइक द हार्ट मेरे को अच्छा लग रहा है कि अपन आउट ऑफ द बॉक्स सोच रहे हैं दिस इज ब्यूटिफुल इसकी रिस्पेक्ट मैं इन चीज़ों की मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ दिस इज गुड बहुत रिस्पेक्ट नहीं करता हूँ आई लाइक द फैक्ट कि एटलीस्ट हम सोच रहे हैं बट द ओनली इशू इज देखो इसके साथ एक इशू ये है कि अपने को सबसे पहले ये समझना है कि हम रैप क्या कर रहे हैं स्ट्रेट्स हम रैप नहीं कर रहे हैं बिकॉज अपने पास स्ट्रेट नहीं हो सकते जैक नाइन किंग जैक अपने पास नहीं है या बहुत कम किंग जैक नाइन तो कभी नहीं है किंग जैक बहुत कम है तो वेन वी रेज वी आर ओनली रैपिंग 10-8 एंड क्वीन 10 एंड अगर गलती से इमी है इसके पास किसी मेरे पास भी 10x है देन यू आर सो बैडली फक्ड दैट 10x जस्ट हैज सच एन ईजी कॉल राइट बिकॉज वो तुम्हारी वैल्यू बेटिंग रेंज को मैसिवली ब्लॉक कर रहा है सो ओनली थिंग इज यू कैन गेट सम स्ट्रेट्स टू फोल्ड यू कैन गेट ऑल a6s टू फोल्ड बट 10x से फोल्ड नहीं करा पाओगे गुड थिंग इज कि तुम सारे चॉप्स को फोल्ड करा दोगे तो आई कैन सी दैट बीइंग गुड बट आई थिंक इट विल बी वेरी हार्ड फॉर यू टू गेट फोल्ड्स फ्रॉम अ 10x अगर इनके पास है किंग एक्स नहीं है ये देखो दो चीज़ें अच्छी हैं कि किसी के पास किंग जैक नहीं है क्योंकि ये साइज किंग जैक ना चुनता इस स्मॉल ब्लाइंड के पास तो किंग जैक कभी नहीं है इसके पास होना अनलाइकली है सो इन दोनों रेंजेस में स्ट्रेट्स नहीं है अब इन दोनों रेंजेस में या तो 10x है या a6 है a6 से तुम फोल्ड करा दोगे और 10x से तुम पक्का हारोगे बिकॉज आई डोंट थिंक पीपल आर फोल्डिंग 10x's दैट इज पॉइंट वन एंड टू आई डोंट थिंक 10x शुड फोल्ड बिकॉज 10x इज सच अ हाई पार्ट ऑफ योर वैल्यू जैमिंग रेंज सो इफ समवन हैज अ 10x योर रेंज इज मोर वेटेड टुवर्ड्स ब्लफ्स सो 10x शुड बी कॉलिंग द रिवर बट आई लाइक द आइडिया आई लाइक कि वी आर ट्राइंग टू डू समथिंग आउट ऑफ द बॉक्स इट्स गुड इट्स वेरी गुड दूसरी चीज़ ये है कि आई लाइक कि नितेश ने ये हैंड मुझे सेंड क्यों किया अब रिवर पे आज से बंदे सोचेंगे नहीं ये नितेश वही है क्या ओफक ये यूट्यूब पे जाएगा इसको मान लो 50 लोगों ने देखा है वो नितेश ओ 5 नो प्ले 2.0 ये रिवर में बकचोदी करता है नितेश ध्यान रखिए हो जो जो रैक यहाँ पे हैं उनको रिवर पे गंदी चेक रेस मारियो नट्स के साथ और बड़ी बड़ी अगली बार यहाँ पे 50 ऑल इन मारियो और वो सब a6 कॉल देते रहेंगे तो आई लाइक द फैक्ट नितेश कितना स्मार्ट आई लव इट कि नितेश ने ये हैंड डाला दिखाने के लिए कि मैं ब्लॉकर्स को ब्लफ में बदलता हूँ अब कभी मत बदलिए अब हर बार वैल्यू से घुसाई हो पीपल विल लाइक ओ फक लेट्स सी व्हाट वी हैव इन द चैट
Arman says, yo Sharad, welcome Arman. Finished second in the higher roller. Boom, boom. Congrats, bro. SGR4 says, Nitesh says, river perfect. Oh, what happened? Oh shit, he had king 10. Oh fuck, ye to. Yeah, I think king 10 is a fine. Oh, magar is spot mein bhi yahi hai ki you just run into the net best combination. King 10 se 10x block kar raha hai, king jack block kar raha hai, to easy life for him. uske liye I don't think koi bahut tough decision tha, bahut easy call hai king 10 se. Yeah, बस मैं सोच रहा हूँ ace jack कितने ace x को I think definitely fold करा देगा. But यार इसमें run मत करो, ये feel करना ज़रूरी है. अगर लग रहा है कि 10x नहीं है तो raise कर सकते हैं. Let's see. Pandeshree says first in hot 152. Oh, Arman came first in hot 152. Nice, GG. Hello, he says which all heard works on PokerStars. Poker Tracker 4 should be fine. Alankar says, तो अपने सब mistakes कर रहे हैं. Of course, Nitesh, जो standard sets वाले spots पे मेरे को commentary करने के लिए थोड़ी बुलाएगा, right? He is sending hands which are tough for him, which are tough decisions for him. So, जब भी hand history review करना है, तो you always want to be going over hands which we lost or which we were in a tough spot. Hand history में अच्छे hands देख लिए, oh boy, we flopped aces. एसेस का सेट लगाया अपन, इसमें वैल्यू डाउन ले जाएंगे. उसमें क्या पोकर स्ट्रैटेजी थोड़ी वो टाइम वेस्ट है. अपना ईगो स्ट्रोक है कि लुक एसेस का सेट खेलने में देर इज नो स्ट्रैटेजी, एसेस खेलने में देर इज नो स्ट्रैटेजी. जो लोग ये हैंड्स रिव्यू करते हैं, इन हैंड्स की बातें करते हैं, दैट इज वेस्ट ऑफ टाइम. डोंट डू दैट. यस, पोकर ट्रैकर 4 इज फाइन. नितेश सेज, ब्रो रिव्यू में सिर्फ मिस्टेक्स वाले हैंड्स ही होते हैं, दैट्स व्हाई रिव्यू देम. वेल प्लेड हैंड्स जो पैसा बन गया, दे आर डन. करेक्ट. प्लान रेसिंग टैंक एंड वहां से स्टैंप को. नितेश सेज, मैं टैंक पे गया, मैंने कहा चलो इसको चेक रेस मारेंगे, और वहां से स्नैप कॉल आ गई. या दिस, उसका कॉम्बो परफेक्ट है. मतलब आई थिंक दोनों स्पॉट्स में थोड़ा सा अनलक्की हुए हैं कि लोगों के पास कॉल के लिए बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन था. अरमान नहीं, नो अपर कट, बहुत अच्छा कॉम्बो निकल गया, बट दैट्स ओके. क्वेश्चन ये है कि हमें ये सोचना है कि मेरा लॉजिक सही था ब्लफ करने का कि नहीं. तो आई डोंट हैव अ डेफिनेटिव आंसर. मैंने गुड और बैड चीज़ें बता दी कि गुड चीज़ें ये है कि इनकी बैड साइज में स्ट्रेट्स नहीं है, एंड दूसरी गुड चीज़ ये है कि हम ए सेक्स से फोल्ड कराएंगे. बैड चीज़ ये है कि 10x से कभी भी फोल्ड नहीं करा पाएंगे. तो तुम्हें बस ये पूछना है कि इनकी रेंज में कितने 10x's हैं. अगर ज़्यादा नहीं है तो जैम कर दो, अगर लग रहा है तो आई थिंक वैसे ज़्यादा नहीं होने चाहिए, राइट? एस 10 नहीं है, क्वीन 10 नहीं होना चाहिए, तो किंग 10 और 10-9 ही बचा. तो आई थिंक इट्स गुड, आई थिंक प्ले इज गुड. जस्ट अनलकी कि वो जो दो कॉम्बिनेशन किंग 10 10-9 कॉल देने वाले हैं, वो उनके अंदर भी रन इनटू देम. सो यस, दैट्स देयर, बट इट्स ओके. आई थिंक लेट्स टेक आधे हैंड्स बाकी, आई डोंट थिंक सारे हो पाएंगे. लेट्स टेक टू मोर हैंड्स एंड वील कॉल इट अ सेशन. सशी लिम्स, same idea versus these players. You want to play small SPR pots, and small SPR pots play you want to raise big. 6 is fine, I would go 12, but main thoda Nitesh says, achha ye hand nahi lena hai kya? Okay, so we'll do what Nitesh says. Ray says, can we review this king 10 hand from his perspective? किंग टेन हैंड सही था यार, उसने किंग टेन उसकी रेंज में फ्लॉप किंग टेन ईजी चेक बैक, बेट करने का कोई पॉइंट है नहीं. टर्न पे अब उसको 19% एक्विटी चाहिए. इफ ही थिंक्स उसका जैक एज आउट अलाइव है तो इट्स 4 आउट, दैट इज 8% एक्विटी, सो इट्स अ क्लियर फोल्ड. बट यू डोंट एक्सपेक्ट वीकर प्लेयर्स टू मेक करेक्ट डिसीजन, सो ही एंड्स अप कॉलिंग ऑन द रिवर. वेरी ईजी बेट विद ट्रिप्स. And when he gets raised, he is blocking the straight. He is blocking full houses, 10-8, queen 10. So very easy call with king 10. So uski range se zyada usne turn pe mistake kari hai call karke. But I think river play is very good. King 10 played it fine. Nitesh says usko A7 hand dekhna hai aur king 9 hand dekhna hai. So let's king 9 hand ka hai. किंग 9 तो ये वाला देख लिया, राइट? और कौन सा किंग 9 है?
Let's go to king 7. Maybe ye king 7 keh rahe ho. Yeah, I think king 7 hand, right? Okay. So we'll review a7 first and then we'll review the king 7. Let me know king 7 hai ki king 9 hai, kyunki king 9 mujhe dikh nahi raha hai. Go 5 makes it 2 big blinds. Easy call. Can fold also. Pain provider ki yaar ye maine galti kar di, pain provider card dikh gaye, but we'll hide them. K7, okay. So again, yeah, not gonna comment on these guys, but seems fine. Nut flop. Check. I think you can bet 7x advantage. अपने पास ही है small blind की range. इसकी range में सबसे कम 7x है. तो I think you can donk. Question ये है कि if someone bets and we raise, तो क्या अपने को value मिलेगी? I think बहुत obvious हो जाएगा कि अपने पास 7x है. Donk करके I think थोड़ा सा ज़्यादा bluffy लगता है. I think I want to bet something like 3.5. But check is fine. Go 5 bets and clear raise करना है यहाँ पे. कुछ और play नहीं है. मतलब what hands, like when you call here, what hands are you calling except a 7? Not many. But when you raise, what hands are you raising? You might have 8-9 suited, you might raise 10-9 suited, you might raise 3-4 of hearts. So raise actually looks weaker than call. So I prefer raising. Yeah, I don't like the call. अब यहाँ पे सोचो दो कॉल आ गई. अगर गोफायो के पास एसेस भी है, गलती से मान लेते हैं एसेस भी है, तो भी वो बेचारा रो रहा है कि अब मैं टर्न बैट नहीं कर सकता. बट होली शिट, आई थिंक नितेश प्रॉब्ली स्मार्ट हो गया, बिकॉज पेन प्रोवाइडर के पास यहाँ पे डूसेस है. तो नितेश ने शायद पूरा अपना स्टैक बचा लिया. सो व्हाट डू आई नो, आई एम अ फिश. या टर्न भी देखो चेक करके, अब वो ऑब्वियसली एसेस भी चेक बैक करेगा. फ्री इक्विटी हम दे रहे हैं उसके पास. अगर स्पेड्स हैं, दे आर रियलाइजिंग फ्री इक्विटी. हिज ओवर पेयर्स आर गेटिंग टू सी अ फ्री रिवर एंड इट इज सो ऑब्वियस दैट वन ऑफ यू हैव और कुड हैव अ 7. इट इज वेरी लाइकली दैट वन ऑफ यू हैज अ 7. सो नाउ वी लूज टू पॉकेट किंग्स एज वेल. ओके, गो 5 फोल्ड्स. अब इसका एनालिसिस करना बहुत मुश्किल है क्योंकि मुझे पता है कि वी आर बीट. बट सो पॉइंट इज यार, ये बहुत टफ स्पॉट है एक्चुअली. अगर उसके डूसेस नहीं भी हैं तो उसने यहाँ पे क्या हैंड रेस कर दिया? व्हाट द फक. वी लूज टू सी, अपने पास ए सेवन है, ठीक है. सो अगर उसके पास ए सेवन है, विच इज अनलाइकली, बट अगर उसके पास ए सेवन है तो वी आर चॉपिंग. किंग सेवन से अपन हार रहे हैं. क्वीन सेवन और जैक सेवन से अपन जीत रहे हैं एंड सेवन एट से अपन हार रहे हैं. टेन सेवन नाइन सेवन आई डोंट थिंक रेजेस. सो क्वीन सेवन एंड किंग सेवन, क्वीन सेवन एंड जैक सेवन से वी आर विनिंग. एंड क्वीन सेवन और जैक सेवन, रिमेंबर, सिर्फ उसके सूटेड कॉम्बिनेशन हो सकते हैं क्योंकि नितेश से ये हैंड बहुत स्टोरी बाकी है मेरे दोस्त. क्वीन सेवन और जैक सेवन में ये है कि उसके सिर्फ दो कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, क्वीन सेवन और स्पेड्स एंड जैक सेवन और स्पेड्स. सो दो कॉम्बिनेशन से वैल्यू मिल रही है एंड बाकी सबसे अपन हार रहे हैं. तो आई थिंक आई एक्चुअली वॉन्ट टू कॉल. एंड अगेन ये इसीलिए मुझे, मैंने गलती कर दी कि शो होल्ड कार्ड दिखा दिए कि अब क्योंकि हमने डूसेस देख लिया तो मेरी ओपिनियन अब लगेगी फक सॉडी को पता था कि डूसेस हैं. बट आई थिंक कॉल शुड बी द प्ले. क्वीन सेवन जैक सेवन से वैल्यू मिल रही है बट वो सिर्फ दो कॉम्बिनेशन हैं, ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है. बट वी डू लूज टू डूसेज, वी डू लूज टू एट, वी डू लूज टू किंग सेवन, वी डू लूज टू सेवन एट. सो आई थिंक दिस हैज टू बी अ कॉल मैन. दिस लुक्स सिली बट दिस लुक्स टाइट बट दिस इज अ कॉल. आई डोंट थिंक इट्स अ रेज. And if you jam queen 7, jack 7 should fold. So I don't think you have a value versus those. And pain provider is a reg. He can fold queen 7, jack 7. So we do end up raising. What? अबे ये स्कैम है ना मेरे साथ,
ये मेरे साथ स्कैम हुआ है राइट, ये पेन प्रोवाइडर और नितेश मेरे साथ बकचोदी कर रहा है राइट। उसके ड्यूसेस दिख क्यों नहीं रहे, ही डिड ही हैव ड्यूसेस, आई मैं होल नो शो होल कार्ड्स कर रहा हूँ, ड्यूसेस दिख नहीं रहे, ही हैड ड्यूसेस राइट। व्हाट अरे ये कैसे फोल्ड कर दिया, तो नोवा स्काई से सीरियसली एल्फिन बर्ड माय मैन, वेलकम एल्फिन। पुण्य से 31 वाचिंग, ही फोल्डेड डोसेस। अभी पेन प्रोवाइडर भी देख रहा भाई, पेन प्रोवाइडर ये क्या, और देखो एक्चुअली अच्छी रीड ये है इस हैंड में, बहुत अच्छी चीज ये हुई कि इफ ही इज फोल्डिंग डोसेस, दो चीजें हुई है गाइस, मैं अभी पहले अच्छी चीज बता दूं कि इफ ही इज फोल्डिंग डोसेस दिस मेक्स अवर रेज विद एस सेवन इवन वर्स, बिकॉज वी नो कि अच्छा क्वीन सेवन और जैक सेवन तो पक्का फोल्ड कर रहे हैं, सो ए सेवन इज एक्चुअली नॉट गेटिंग एनी वैल्यू, सो अपन ने इस हैंड में ए सेवन को ब्लफ कर दिया। या मैक्स इज रॉन्ग हॉटकी प्रॉब्लम, आई एग्री मे बी रॉन्ग मिसक्लिक मार दिया यहाँ पे, तो अब हमने अपना ए सेवन हैंड को ब्लफ में कन्वर्ट कर दिया है, सो दैट इज द फर्स्ट थिंग विच इज हैपनिंग। सो आई होप दिस मेक सेंस कि वाई ए सेवन इज नॉट अ रेज ऑन द रिवर। नेक्स्ट पॉइंट इज कि फक वट एवर आई हैव सेड इन दिस सेमिनार, आई थिंक नितेश इज ऑलरेडी प्लेइंग इन 2020, हम 2019 वाले चूतियाँ, मैं कभी किसी बंदे से टॉप पेयर नहीं फोल्ड करा पाया हूँ अपनी ग्राइंड में, पीपल नो दिस, कई रेग्स इस स्ट्रीम को देख रहे हैं जो मेरे साथ खेलते हैं, दे नो द फैक्ट कि सॉडी थर्ड पेयर फोल्ड नहीं करता, यहाँ नितेश फुल हाउसेस फोल्ड करा रहा है, जो इवन इवन ऑन अ बोर्ड वेयर एवरीथिंग मिस, 10-9 लाइक फ्लश ड्रॉज मिस हो गए, नितेश प्री फ्लॉप एक बिग ब्लाइंड डाली थी, नितेश वे दुनिया भर के 7x हैं विच माइट रेज, तो दूसरे ये फोल्ड कराने ये तो नेक्स्ट लेवल, एंड वो भी ऑल इन नहीं था, ही जस्ट हैड टू बी लाइक चार में से एक बार सही उन्हें, एंड नितेश वे ए सेवन क्वीन सेवन जैक सेवन सब है, नितेश के पॉकेट किंग्स पॉकेट एट्स हो भी नहीं सकते, तो पेन प्रोवाइडर ने कोई सिक रीड मार दी कि 780 है क्या, आई डोंट नो, दिस इज अबव माई हेड, मेरी जो पे है जितने मुझे स्ट्रीम करने के लिए पैसे मिल रहे हैं ये उससे मेरी औकात से बाहर है, जितने मैं पढ़ाई करता हूँ ये मेरी औकात से बाहर है, ये हैंड इज 2020 लेवल, आई डोंट नो व्हाट हैपेंड, बट या जोक्स अबाउट आई थिंक मिसक्लिक, आई डोंट नो, मे बी पेन प्रोवाइडर वाज हैविंग अ टफ डे वेयर ही वाज जस्ट रनिंग इनटू द नट्स, या आई एग्री, इफ यू जैम देन नोवा स्काई सेज जैम पे फोल्ड कर सकते हैं, या मे बी वर्सेज जैम ही कैन नैरो इट डाउन, कि अच्छा 7-8 पॉकेट 8 सी है, अच्छा नितेश सेज ही शोड डूसेस, हाउ कैन इट बी अ मिसक्लिक, होली शिट तो मिसक्लिक है नहीं, सो लाइटली रीजनिंग ये है कि ही वाज हैविंग अ बैड डे वेयर ही वाज रनिंग इनटू द नट्स, सो आई थिंक किसी को और कोई क्वेश्चन है, दो अपने डिसीजन पॉइंट्स हैं कि फॉर अ मोमेंट लेट्स फॉरगेट उसके पास क्या था, अपना को ये देखना है कि रिवर पे रेज है कि नहीं, and I think clear call है, so yeah I agree, if he showed and folded this is definitely not a misclick, दो reason है, maybe these guys are already playing in 2020, yeah दूसरा reason ये है कि maybe pain provider was having a tough day where he just kept running into the nuts and he was like fuck, एक और spot जहाँ पे मेरे साथ cooler है, but maths है यार, maths जो चार में से एक बार सही होना है, 25% time you have to be correct and you will be with pocket deuces, so don't fold, I feel bad for pain provider. Siddhant Setia in the chat says, Sharad Bo, I'll be shipping the main event of Micro Millions. Bro, listen, I like your zeal, I like the positivity, and main is emotion ko kharab nahi karna chahta, but main bahut practice kar raha hu Micro Millions ke, and I am gonna be winning the main event, but we can chop, mere ko trophy chahiye, you can take the second place, but it's gonna be tough. I think I'm gonna be winning. But all the best. I wish you all the best. Nova Sky says, and jam pe turning A7 in bluff makes sense as well. And jam pe turning A7 in bluff? I don't think so. I don't think you want to
pick an all-in size with ace-7 and term it as a bluff. This is just unnecessary. This is just pushing ranges to a point where you start considering that you want people to fold full houses. And I don't think that's a part of a sound strategy. I don't think, like, full houses, kya fold karaoge bhai? Usse deuces fold kara doge. Ek sirf wo ho gaya. Uske alawa 7-8 ho nahi sakta. Pocket 8s is not never gonna fold. King 7 is not gonna fold. I don't know. We just see deuces and we feel, okay, fuck. Fold kara sakte hai, so let's turn A7 into a bluff. But you don't know, man. You don't know people. There are some people who might not fold Jack 7. So aise reads banane ki A7 ko chalo 16 big blind report mein 200 big blind jam karenge and turn it into a bluff is what's the best word for it? Is too ambitious. Too ambitious in my opinion. Alright, so Arman says ki Siddhant comment padke Arman keh raha hai ki aur hum yahan poonch haath mein lekar baithe hain. Exactly. Hum log bhi hain bhaiya, Siddhant. Most guy says Jason Kuhn folds full house. Yeah, I saw that hand. But Jason Kuhn aur Doug Pohl ki strategy ko yahan pe lagaoge aur wo poker kheloge to to you will lose a lot of money. It's poker is all about exploiting your opponents. So agar opponents ke against adjust nahi karna hai to likely mistakes hone wali. King 7, let's see, this is going to be the last hand guys. If anyone has questions, now would be a good time to put them in the chat. Fine, open. Queen 10-5 is a board where we should be betting 75% versus. Again, main theory answer bataunga, fir main dekhta hu ki Nitesh ne kya kiya, and then I can comment it. I think yahan pe 75% bet should be the play. Overpot is fine, but then you can't barrel more turns. Like, obviously, apne paas set advantage hai, overpair advantage hai. But if you are betting a hand as wide as King 7 for this size, that means we are just over bluffing here, man. We are just over bluffing. King 8, King 9, King Jack, Ace King, Ace 9. We are just overpotting all those hands, which is gonna be way too wide of an overbetting frequency. I think the idea is fine. I think betting big is fine. I don't think the hand selection is great. I don't know. I'm not a heads up expert, to be honest. So I think big bet size should be the play. Doing this always with King 7 is likely going to be a theoretical mistake. So now you get called. I think just give up should be the play. Jack 9 gets there, 10-8 gets there. Uski range ab is so strong ki do bar bluff karke folds karai nahi sakte. Uski range ke jo bluffs hain, like jo uski weaker calls hain, wo hands like King Jack hain. And yeah, I don't think you can generate enough folds versus him. We overpot again. Full pressure. Nice. Okay, so I don't think this is a part of any GTO strategy. So I don't know. This is something jispe jo mere gameplay ka kabhi part nahi raha hai. To overpotting the turn is a part of the play. Is turn pe actually 2x pot hame pick kar sakte hain with a variety of hand. King 7 is definitely not in that overpotting range. So yeah, I think on the 8 particularly, actually brick turns pe 2x pot strategy hai. Brick turns pe I don't think yahan pe overpot kabhi actually ho raha hai. So I think dono mistake hai. Pehle hand selection is a mistake. Dusri cheez, bet sizing is a mistake. Maybe we want to be betting 75%. So I think this is a clear mistake. And uske paas 9x bahut often hoga. Kya thoughts kya the Nitesh yahan pe? I want to hear, what do you think? Why are you doing this? When are you doing a full MTT stream next? Arman, maybe Sunday. Let's Sunday bhi nahi, actually Tuesday. Yeah, if Arman streams, I'll definitely join. Nitesh says meta game hai bro, full spew mode. Yeah, I think ab river pe aake yahi ho jana yaar. Apne paas ace king hai, uske paas nahi hai. But ye socho, apne ace king aise thodi khelenge. Flop pe overpot kar rahe hain ace king, turn pe bhi ace king overpot kar rahe hain. तो एक्चुअली ऐसा नहीं है कि रिवर पे हमारे पास एस किंग है. अपने पास रिवर पे एस किंग कभी नहीं है. उसके पास तो है ही नहीं बिकॉज उसकी प्री फ्लॉप रेंज में नहीं है. बट अपने पास भी नहीं है बिकॉज अपनी फ्लॉप एंड टर्न रेंज में नहीं है. तो हमने उसकी फ्लॉप रेंज, प्री फ्लॉप रेंज से एस किंग हटा के सोचा कि रिवर पे चलो ब्लफ कर सकते हैं.
बट हमने अपनी फ्लॉप और टर्न रेंज से एस किंग हटाई नहीं क्योंकि वी आर नेवर ओवर पॉटिंग टर्न विद एस किंग और ओवर पॉटिंग फ्लॉप विद एस किंग. मे बी वी आर ओवर पॉटिंग फ्लॉप बट नॉट डेफिनेटली नॉट ऑन द टर्न. सो आई वुड बी सरप्राइज इफ दिस गाय फोल्ड्स. आई मीन आई होप यू गेट कॉल्ड. ओ वाओ सो नितेश ने था आई होप यू गेट कॉल्ड. मैं इसलिए कह रहा था क्योंकि मुझे लगा वो इतनी स्ट्रांग कर दिया हमने उसकी रेंज कि अब यहाँ पे उसके पास फोल्ड्स क्या हैं. बट मे बी ही जस्ट हैड अ हैंड लाइक किंग किंग क्वीन किंग टेन. आई डोंट नो मैन. मे बी डायमंड्स. मे बी क्वीन एक्स ऑफ डायमंड्स थे विच फोल्ड. क्वीन नाइन ऑफ डायमंड्स मेक सेंस. क्वीन सेवन ऑफ डायमंड्स मेक सेंस. क्वीन सिक्स ऑफ डायमंड्स मेक सेंस. मे बी टेन एक्स क्वीन एक्स ऑफ डायमंड्स वॉज द लाइकली हैंड ही हैड. बट आई थिंक दिस इज वे टू एम्बिशियस. दिस इज वे टू रिस्की. यहाँ पे प्री फ्लॉप हमने तीन बिग ब्लाइंड डाले हैं. उस तीन बिग ब्लाइंड को डिफेंड करने के लिए अपन ने 140 और डाल दिया विद जीरो इक्विटी थ्रू आउट द हैंड. जीरो ब्लॉकर्स. तो या गुड ब्लॉकर वुड बी किंग नाइन. लाइक किंग नाइन विद मतलब किंग सेवन विद द किंग ऑफ डायमंड कैन स्टिल बी अ गुड ब्लॉकर बिकॉज यू कैन रैप किंग नाइन ऑफ डायमंड्स which can play this way but king 7 without any diamond without any wow this is no why will king 9 overpot the turn. I don't think so. Maybe king 9 of diamonds. So yeah, I think we just got lucky. He probably had queen x of diamonds is the likely explanation I have. But yeah, I think mere ko acha lag raha hai ki apan kuch fancy cheeze kar rahe hain. बट इसको और पावरफुल अपन बना सकते हैं बाय नोइंग किन स्पॉट्स में करना है. सो या कीप मार्किंग अ लॉट ऑफ दीज हैंड्स एंड कीप थिंकिंग अबाउट दीज स्पॉट्स. आई होप दिस वाज यूजफुल फॉर यू गाइज. आई क्विकली टेक द क्वेश्चंस एंड वील कॉल इट अ स्ट्रीम. नितेश इज वेरी बैड ऑफ मी. आई थिंक सही. आई थिंक फ्लॉप तक सही था. फ्लॉप तक भी पुश कर रहे थे बट सही था. कुछ टाइप की इक्विटी होनी चाहिए बट टर्न इज अ मैसिव मिस्टेक एंड रिवर पे उतनी बड़ी टर्न सबसे बड़ी मिस्टेक है. रिवर पे उतनी बड़ी मिस्टेक नहीं बट रिवर पे ये आइडिया बहुत बड़ी मिस्टेक है कि यार मेरे पास एस किंग है उसके पास नहीं है. ये बहुत मतलब नए बंदे को प्ले पोकर उनको वो ये लॉजिक बहुत फेंकते हैं कि शिट मेरे पास एस किंग है उसके पास नहीं है. नहीं है उसके पास. अब उसके पास तो नहीं है विच इज़ ट्रू बट अपने पास भी नहीं है बिकॉज वी आर नेवर ओवर पॉटिंग द टर्न विद एस किंग. सो नितेश दिस इज द वर्स्ट हैंड आई प्ले इन लास्ट 2-3 मंथ्स. उसको स्नैप कॉल देना था 10-7 में मज़ा आ जाता. या आई थिंक इन सब चीज़ों पे एक्चुअली कॉल मिलना ज़रूरी है. अगर कोई मेरा स्टूडेंट है ना तो मैं हमेशा चाहता हूँ कि इसको कॉल मिले. वाई बिकॉज आज तुम 2000 का स्टैक यहाँ उड़ाओगे ये गलती करके या 5000 का स्टैक उड़ाओगे कल ये 1,00,000 का स्टैक भी हो सकता है. सो इट इज़ बेटर टू गेट ओन्ड एट स्मॉलर स्टेक्स दैन गेटिंग ओन्ड एट द हायर स्टेक्स राइट. बिकॉज नाउ दिस वर्ल्ड तो अपना बैक ऑफ द माइंड पता है एक्चुअली बहुत वियर्ड वे में फंक्शन करता है. अपने को पता है कि एस पी वन नितेश अभी चार्ट ने भी लिख रहा है बट कहीं बैक ऑफ द माइंड में ये फीडेड भी है कि अच्छा ये प्ले मे बी दिस इज अ थिंग. व्हाट डज शरद नो. मैंने तो यहाँ पे उसके साले 50 बिग ब्लाइंड भी ली प्लस मैंने उसे किंग हाई से ब्लफ भी किया. मे बी दिस इज अ थिंग. आई कैन ट्राई इट अगेन. सो वो चीज़ अगर मन में फिट हो गई तो वो आज नहीं निकली. हो सकता है 1 साल बाद निकले व्हेन यू आर प्लेइंग 250-500 मे बी व्हेन यू आर प्लेइंग इन वेगस. No one knows. So, इसीलिए having a theoretical approach, thinking about blockers, thinking about your entire range is very important. And just being range aware. यहाँ पे हो सकता है मैं river पे लगाओ कि king वाला जो फंडा था but reality में वो true नहीं है. So, let's see if you have any other questions. Pandeshe says you could stream live too. Yep. Also, I want to say thank you to Nitesh before I end the stream. ये मैं actually कहना भूल गई है. हम सबको नितेश को actually thank you करना चाहिए because Nitesh was open enough to show his mistakes and then put himself into a spot where everyone else also sees how he plays. Poker में information has a price and ये करना is a lot of selfless work. So all of us are Nitesh. ऐसा नहीं कि small stakes खेल रहा है 200 रुपए का buy है ना. These are very big stakes. Yeah, at least mid stakes हैं. ये 5000 का how do I see? Yeah, ये 5000 के stack के bluffs हैं. These are big bluffs. These are some very big pots. This is a 10,000 rupee pot and Nitesh has king high. So ये सब mistakes
ओपनली एक्सेप्ट करना ये सब मिस्टेक्स पे फीडबैक लेना नीड्स अ लॉट ऑफ ओपन माइंड एंड आई थिंक मैं सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि ऑफकोर्स मेरे चैनल के कंटेंट आई थिंक या आई थिंक दिस वॉज स्वीट ऑफ नितेश थैंक्स ब्रो इफ एनी वन हु इज वॉचिंग ऑन यूट्यूब हैज़ एनी क्वेश्चन इफ एनी वन वॉचिंग दिस लेटर हैज़ एनी क्वेश्चन प्लीज पुट दम इन द कमेंट्स एंड आई विल ट्राई एंड आंसर दैम थैंक यू वंस अगेन टू नितेश फॉर गिविंग अज some content to talk about and yeah I hope this was useful for you Nitesh as well Nitesh says that's why I wanted him to call Fokat ego boost ho jata hai 10 minute ke liye yeah Nikhil says finish too soon man I think this was very helpful and interesting cheers Nikhil Nikhil says thank you Nitesh now I'll give you one big blind next time we play yeah I think all of us should spew one stack to Nitesh Nitesh ke against a एक स्टैक स्प्यू करना जरूरी है आई थिंक ये सब अपनी जॉब है मैं करता हूँ आई विल डू इट नितेश वीकेंड में मिलते हैं और ऑलराइट गाइस मच लव दिस इज इट फ्रॉम माय एंड यू कैन री वॉच दिस स्ट्रीम ऑन यूट्यूब ऑन पोकरस्टार्स इंडिया चैनल या आई थिंक दैट्स ऑल आई गॉट आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम देयर इज गोना बी अनदर गिव अवे एट 500 फॉलोअर्स इफ यू गाइज लाइक द आइडिया ऑफ Doing this high industry review, please let me know. We will hopefully do more of these if that's what people want to see. Cheers, Drake. And again, thank you so much, Nitesh. All the best, guys, for the weekend. Take care. Much love.